all the students who are here. The topic which has been allotted to me is basically talking about three things in one topic, that is the blended learning, flipped classroom model, and web tools. So let me try to accommodate many things within the time duration which has been given to me. So I will give a presentation, short presentation of 35 to 40 minutes, and then we will have a question answer session. So that will be the mode in which we will move ahead. So let me start my sharing first, screen sharing. So just give me 1 minute. Yeah. So I hope my screen is visible now, Jagriddhi. Yes, sir. It's perfectly visible too. Okay. Thank you. Can you maximize it if it is possible? Yeah, it is. Now it's perfect. So the topic for today's discussion is basically the blended learning, the flipped classroom, and web tools. But before moving towards all these technological jargons, in sab shabdon par baat karne se pehle hame kuch cheeze samajhni hongi. This is a time of technology, and this is the era where we cannot say that we cannot move ahead without technology. We need to learn technology, we need to accommodate, and we need to get expertise slowly in the technologies which are of our use. One person may not be expert in many areas, one person may develop expertise in one or two aspects and can excel in those areas. So the first question is that how online learning is different from traditional teaching learning, so that we can move ahead. So in this regard, I always use a quote of Alvin Toffler, which was an American futurist. And he wrote somewhere that the illiterates of the 21st century will not be those who cannot read or write, but those who cannot learn, unlearn, and relearn. ये quote इसलिए important है कि अगर हम technology को देखें और technology जिस speed से बदलती है, technology में नए नए aspects जिस तरीके से जुड़ते चले जाते हैं, कोई ये सोचे कि मैंने आज सीख लिया और मैं अगले 10 साल, 15 साल, 20 साल केवल इसी के साथ जुड़ा रहूंगा, मुझे और कुछ सीखने की जरूरत नहीं है. टेक्नोलॉजी वैसा फील्ड है नहीं. जो टूल हम अगर पैंडेमिक का एग्जांपल लें तो पैंडेमिक की शुरुआत में इस्तेमाल कर रहे थे वो हम आज इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं. अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो उन टूल्स ने भी अपने आप को इवॉल्व किया अकॉर्डिंग टू द नीड एंड टाइम. आप जीमीट पर आज सेशन कर रहे हैं. जीमीट पर हम 2 साल पहले सेशन कर रहे थे तो हमारे पास कुछ और ऑप्शन अवेलेबल थे. आज हम जीमीट पर सेशन कर रहे हैं, हमारे पास कुछ और ऑप्शन अवेलेबल हैं. सो मीन्स टेक्नोलॉजी इवॉल्व विद द टाइम. सो इफ यू वॉन्ट to become an online educator, if you want to be a part of online teaching learning system, you need to learn the skill that how to learn, unlearn, and relearn. These three things are very essential in this technology era. Now the second question which most of the young students ask many times to the teachers, that if we will move ahead with towards the technology, agar hum technology ka itna istemal karne lagenge, agar hum technology ko lekar enthusiasm aa jayega, तो क्या टेक्नोलॉजी टीचर को रिप्लेस कर देगी. इस पर भी बड़ा अच्छा कोट है, मैं उसको रिपीट यहाँ कोट कर रहा हूँ. आई एम नॉट नो हूज कोट बट इट्स नॉट माइन बट आई ऑलवेज यूज इट कि टेक्नोलॉजी विल नॉट रिप्लेस द टीचर. टेक्नोलॉजी कभी टीचर को रिप्लेस नहीं करेगी. टीचर रहेगा, आज भी टीचर है, बट अ टीचर हु इज नॉट यूजिंग टेक्नोलॉजी मे बी रिप्लेस्ड बाय द टेक्नोलॉजी इनेबल्ड टीचर्स. इसकी पॉसिबिलिटी अब ज्यादा है कि जो टीचर खुद को टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने के लिए तैयार नहीं करेंगे उनके रिप्लेसमेंट के चांसेस हो जाएंगे, क्योंकि सोसाइटी की नीड्स, स्कूल की नीड्स, टाइम्स की नीड्स के अकॉर्डिंग जो चेंज नहीं होगा उसको रिप्लेस होना पड़ेगा. अगर ऐसा है तो फिर हमें अपने अंदर कौन से रेडीनेस डेवलप करने पड़ेंगे, हमें क्या तैयारी चाहिए. बहुत अच्छा पेपर है शैली का, 2012 में पब्लिश हुआ, उसका लिंक मैं दूंगा, आप लोग पढ़िएगा जो लोग रिसर्च या उस एरिया से हैं. जो लोग नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए शायद उतना वो डेप्थ नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा पेपर है, आज से 10 साल पहले लगभग छपा, लेकिन आज भी रेलेवेंट है. उसमें कुछ क्वेश्चन सैली पूछती है उन लोगों से जो लोग ऑनलाइन एजुकेटर होना चाहते हैं. एंड द फर्स्ट क्वेश्चन इज आर वी डिजिटली इक्विप्ड. डिजिटली इक्विप्ड डजंट मीन दैट आर यू हैविंग अ लैपटॉप, अ टैबलेट, अ स्मार्टफोन. नो, यू वर हैविंग, आपके पास था ना, आपके पास लैपटॉप भी था, आपके पास स्मार्टफोन भी था, वो एक हार्डवेयर पार्ट है. लेकिन जब हम डिजिटल इक्विपनेस की बात करते हैं एज एन ऑनलाइन एजुकेटर, सो आर यू हैविंग the skills, are you equipped with the software, are you know what, where, how to use. So the digital equipness include the hardware and software part both. Then
The second question she poses that are we ready to change our teaching learning? Why this question is there? क्योंकि क्लासरूम टीचिंग लर्निंग और ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग में बहुत अंतर होता है. सबसे बेसिक अंतर यह है कि क्लासरूम टीचिंग लर्निंग में आपके पढ़ने पढ़ाने की स्पीड या पेस आपके स्टूडेंट के पेस के साथ मैच करती है, क्योंकि आपको उनके साथ इमीडिएट फीडबैक मिलता है. यू गेट द फीडबैक, वो हेड नोट करते हैं, वो आपके साथ क्वेश्चनिंग करते हैं, वो कोई चीज समझ में नहीं आती है चार बार और पूछते हैं. तो ऑनलाइन एजुकेशन में कई बार ऐसा नहीं हो पाता, कई बार वन वे कम्युनिकेशन होता है, कई बार हम लोग इंटरेक्टिविटी लाने की कोशिश भी करते हैं तभी सारे लोगों के साथ पॉसिबल नहीं हो पाता, टाइम कंस्ट्रेंट होता है. तो एक तो जो ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग है उसकी पेस क्लासरूम टीचिंग लर्निंग से कम होती है. यू कैन नॉट यू नो प्रेजेंट मेनी थिंग्स इन वन लेक्चर. बम्बार्डिंग ऑफ द कंटेंट इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम विद ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग विच वी नीड टू अवॉइड. तो हमें अपनी टीचिंग लर्निंग में बहुत सारे चेंजेस करने पड़ेंगे, मेथोडोलॉजी में, पेडागॉजी में, अपने प्रेजेंटेशंस में. तीसरा सवाल वो पूछती है कि अगर हम ऑनलाइन एजुकेशन में जाते हैं तो क्या हम ओल्ड करिकुलम फॉलो कर रहे हैं या हमारा करिकुलम अपडेटेड है. उसका रीजन ये है, जब तक आप एक इंस्टीट्यूट में हैं, एक कॉलेज में हैं, यूनिवर्सिटी में हैं, आपको केवल उस यूनिवर्सिटी के करिकुलम से अपने आप को बांध कर रखना है. अगर कोई यूनिवर्सिटी 10 साल तक अपना करिकुलम नहीं बदलती तो वहां के बीएड के बच्चे या जिस भी क्लास बच्चे वो करिकुलम पढ़ के पास होते हैं. वो बात अलग है कि जब वो नेट या किसी बड़ी कंपटीशन में जाते हैं तब उन्हें ये ड्रॉबैक का सामना करना पड़ता है कि अरे यहाँ जो पूछा जा रहा है वो तो हमारे करिकुलम में था ही नहीं, वो तो हमने पढ़ा ही नहीं. लेकिन जब हम ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ जाते हैं तो जो अपडेटेड करिकुलम अवेलेबल है, जो नई से नई चीज अवेलेबल है उस डिसिप्लिन में, हमें उसको अपनी टीचिंग लर्निंग में इनकॉर्पोरेट करना पड़ता है. सो वी नीड टू हैव अ अपडेटेड करिकुलम. देन इन ऑनलाइन एजुकेशन वन थिंग अ टीचर ऑलवेज शुड रिमेंबर दैट His or her learner may be more informed than him or her any time. आप ये सोचकर मत बैठिए कि ऑनलाइन एजुकेशन में जो आपको सुन रहे हैं उन्हें कुछ भी नहीं पता है. उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हो सकते हैं जिन्हें आपसे बहुत ज्यादा पता है. सो आर वी रेडी टू एक्सेप्ट द लर्नर्स टू बी मोर इन्फॉर्म्ड देन अस. क्लासरूम टीचिंग लर्निंग में बहुत सारे ट्रेडिशनल टीचर्स के साथ ये इशू होता है कि हम जो पढ़ाएंगे वो उतना ही पढ़ेंगे, हमने जो सवाल बताया, हमने जैसे आंसर देना बताया वैसे ही करो, क्योंकि वो ये इमेजिन करके चलते हैं कि ये बच्चों को इससे पहले कुछ नहीं पता, हम ही सब कुछ बता रहे हैं. ऑनलाइन में ऐसा नहीं होता. अगर हम 4 रिसोर्स एक्सप्लोर कर सकते हैं तो स्टूडेंट 40 रिसोर्स एक्सप्लोर कर सकते हैं, क्योंकि हमें 100 स्टूडेंट अगर देख रहे हैं, अगर उन्होंने एक एक रिसोर्स भी एक्सप्लोर किया होगा तो शायद 100 एक्सप्लोर कर लिए होंगे इस टॉपिक को पढ़ने से पहले. मैंने शायद 2 ही किए होंगे. सो दे मे बी मोर इन्फॉर्म्ड एंड मोर नॉलेजेबल समटाइम्स. सो इट वी शुड बी रेडी फॉर द कोलेबरेटिव लर्निंग, वी शुड बी रेडी टू एक्सेप्ट देयर व्यूज. सो दिस चेंज वी रिक्वायर इन ऑनलाइन एजुकेशन. Then the very important thing is that have we identified the areas or skills to be improved upon in us as a teacher? अगर हम एक online educator होना चाहते हैं तो क्या हमने उन areas या skills की पहचान की है जिनमें हमें सुधार करने की जरूरत है? वो हमारी presentation skills हो सकती हैं, वो हमारी communication skills हो सकती हैं, वो हमारी technology के साथ मिंगल होने की स्किल्स हो सकती है, हमारी पावर पॉइंट बनाने की स्किल्स हो सकती है, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं. बिकॉज व्हेन वी आर ऑन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वी नीड टू फॉलो सर्टेन ग्रामर ऑफ ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग एज वेल एज द कैमरा. सो कैमरा ग्रामर इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू लर्न, एज वेल एज द ग्रामर ऑफ ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग इज ऑल्सो नीड टू लर्न इफ वी वॉन्ट टू बिकम सक्सेसफुल ऑनलाइन एजुकेटर. नाउ इफ वी वॉन्ट टू बिकम अ टीचर इन डिजिटल एरा, देन अगेन सेली प्रपोज अ comparison of the teacher and the learner. That I will not go in detail in all these points, but I will just quickly summarize these, because there are two things. The learners which are nowadays in the classrooms, they are digital native learners. They have grown with the technology, they have grown with the gadgets which you are having at your home. But we as a teacher who are a bit older like me, we have learned the technology after becoming the part of this teaching learning system. For example, when 20 years back I was a student of MEd, I was even not knowing that how to handle a mouse. And I still remember in my class when the teacher was demonstrating how to open a computer, how to run a mouse, and when he asked me ki Gaurav jara ye mouse chala ke dikhao kaise chalega, I took the mouse in my hand and played it like a remote and it was not working. To pura class hasne laga. Usne kaha nahi aise nahi, isko table par ya pad par rakh ke chalate hain. So that was our generation, and today's generation is very quick. So there are certain differences between the learners and the teachers which we need to understand if we want to become an effective online teacher or online educator. The first thing is
कि हम में से बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि हम इंफॉर्मेशन को बहुत कंट्रोल्ड वे में, बहुत स्लो पेस पे, बहुत लिमिटेड रिसोर्सेस को शेयर करते हैं। मैंने वो डोरेशन भी देखा है, कुछ ऐसे टीचर्स भी देखे हैं जो किताब अगर क्लास में लेके आते हैं तो किताब के ऊपर भी एक कवर चढ़ा के लाते हैं ताकि बच्चों को ना पता लगे कि टीचर कौन सी किताब से पढ़ा रहा है। डोंट टेक इट इन द नेगेटिव सेंस, जस्ट थिंक द माइंडसेट ऑफ दैट ड्यूरेशन एंड द प्रेजेंट ड्यूरेशन वेयर लर्नर्स वॉन्ट टू रिसीव द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम मल्टीपल रिसोर्सेज। दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑनली सिंगल बुक और द टीचर्स नोट्स ऑनली, नो, नाउ दे हैव मल्टीपल ऑप्शन, सो दिस इज अ बिग डिफरेंस। टीचर्स जनरली प्रिफर टू डू अ सिंगुलर प्रोसेसिंग और लिमिटेड टास्क, एक काम कर लिया फिर दूसरा करेंगे फिर तीसरा करेंगे। स्टूडेंट ऐसे नहीं है, वो मल्टी टास्क करें, वो बहुत सारे काम एक साथ कर सकते हैं। ट्रेडिशनल टीचर्स पहले टेक्स्ट को पढ़ाना प्रीफर करता है, वो लेक्चर देना, नोट्स देना प्रीफर करता है, फिर हम उसको सपोर्ट करते हैं, कोई इसकी सपोर्ट के लिए पिक्चर दे दी, कोई उसकी सपोर्ट के लिए वीडियो दे दिया, कोई ऑडियो दे दिया। लेकिन आज की जो जनरेशन है वो टेक्स्ट से पहले पिक्चर, साउंड और वीडियो को प्रीफर करती है। तो दिस इज अगेन अ डिफरेंस बिटवीन द लर्नर एंड टीचर। सो लाइक मेनी सच डिफरेंसेज हैव बीन सजेस्टेड बाय द सैली इन 2012 इन हर पेपर। जैसे इंटरेक्शन की बात है, हम लोग क्लासरूम में जनरली स्टूडेंट्स को इंडिपेंडेंट वर्क प्रेफर करते थे, स्टूडेंट शांत रहें, उनको जो टेक्स्ट काम दिया गया है वो अपना अपना काम करें। बहुत कम क्लासरूम में कोलेबरेटिव लर्निंग प्रैक्टिस होती थी, बट आज के बच्चे एक साथ मिलकर ग्रुप में, नेटवर्क में सीखना चाहते हैं। दे वॉन्ट टू लर्न, दे वॉन्ट टू इंटरेक्ट, दे वॉन्ट टू ग्रो विद ईच अदर। सो मेनी सच थिंग्स आर देयर विच हैव चेंज द टूडेज क्लासरूम सिचुएशन। इफ दिस इज द सिचुएशन, देन हाउ वी कैन यूज the tools like blended learning, flipped classroom and all that. So from here, let me move towards the blended learning aspect. So what blended learning is? In present day situation, you can say that blended learning is basically a blend of classroom teaching learning as well as the web-based teaching learning. So jo traditional classroom teaching learning hai, jo universities mein, colleges mein padhaya jata hai regular mode mein, aur jo online web-based teaching learning hai, agar hum iska ek judicious mix karein, जुडिशियस मिक्स के लिए हमें फिर फ्रेमवर्क्स देखने पड़ेंगे, चाहे हम कम्युनिटी ऑफ इंक्वायरी फ्रेमवर्क यूज करें, चाहे हम कैबल फ्रेमवर्क यूज करें, चाहे हम टैपेक फ्रेमवर्क यूज करें, उन सब की बात मैं आज यहाँ नहीं करूंगा, बट हमें कोई ना कोई फ्रेमवर्क पर डिस्कस करना होगा। सो इट इज बेसिकली अ थॉटफुल फ्यूजन ऑफ बोथ फेस टू फेस एज वेल एज ऑनलाइन लर्निंग एक्सपीरियंसेस विच इज डिफाइंड बाई गैरिसन एंड बैगन इन 2008। तो इसलिए कई बार इसको लोग मिक्स मोड लर्निंग भी कह देते हैं, कई बार इसको लोग हाइब्रिड मोड लर्निंग भी कह देते हैं, बहुत अलग अलग तरह के शब्द हैं। लेकिन ब्लेंडेड लर्निंग में आगे बढ़ने से पहले हमें एक चीज बहुत अच्छे तरह से अपने दिमाग में बिठा लेनी चाहिए, जो बीम्स ने 2017 में कहा, दैट इंट्रोड्यूसिंग टेक्नोलॉजी फॉर द सेक ऑफ टेक्नोलॉजी डजंट वर्क। क्योंकि कॉलेज ने कहा है हमें टेक्नोलॉजी यूज करनी है, इसलिए एक वीडियो क्लास में दे देंगे, दो पिक्चर्स कहीं से ले आएंगे, कोई यूट्यूब का लिंक दे देंगे। तो अगर वी आर डूइंग इट जस्ट फॉर द सेक ऑफ इंट्रोड्यूसिंग टेक्नोलॉजी, देन इट विल नॉट वर्क। यू नीड प्रॉपर प्लानिंग, यू नीड प्रॉपर ब्लेंडिंग, यू नीड टू डिसाइड ईच एंड एवरी निटीग्रिटी बिफोर यूजिंग एनी टेक्नोलॉजी इन योर क्लासरूम टीचिंग लर्निंग। अगर हम ब्लेंडेड लर्निंग की ग्रोथ देखें विद द टाइम, तो हमें कंटिन्यूअम नजर आएगा कि कैसे ब्लेंडेड लर्निंग ग्रो हुई है। अगर आप नीचे से शुरू करें तो शुरुआत में ट्रेडिशनल फेस टू फेस क्लासरूम थी, जहां कोई ऑनलाइन ऑनलाइन रिसोर्सेज नहीं था, कोई कम्युनिकेशन नहीं था। कभी कोई टीचर बहुत एंथुजियास्टिक होता था तो एक लेक्चर पावर पॉइंट से ले लेता था, या कभी किसी ने कोई अच्छा वीडियो देखा साल में 6 महीने में तो हमारे साथ शेयर कर लेता था। दैट वाज नॉट ब्लेंडिंग। बट उसके बाद क्या हुआ, एक समय आया जब क्लासरूम इंटरेक्शन को हमने ऑनलाइन रिसोर्सेज के साथ इंटीग्रेट करना शुरू कर दिया, लेकिन उसमें स्टूडेंट के ऑनलाइन आने की जरूरत नहीं थी। देयर वाज नो रिक्वायरमेंट ऑफ द स्टूडेंट्स टू रिमेन ऑनलाइन। We were searching certain online resources. We were integrating it not in the curriculum but in our instructions. Means the way we are delivering our classroom. पढ़ाते समय हम online resources का use करने लगे थे. That was the second stage. इसके बाद हम classroom के beyond जाने लगे. Classroom interactions तो significant थे. Classroom instructions में तो हमने online component को use किया ही. लेकिन हम students को ऑनलाइन कंपोनेंट्स को सजेस्ट करने लगे, उन रिसोर्सेस को सजेस्ट करने लगे जिनको वो क्लासरूम के बाहर जाकर, स्कूल के बाहर जाकर भी एक्सप्लोर कर सकें और उनका फिर वो टीचिंग लर्निंग में यूज करने लगे। तो हमने स्टूडेंट को और फ्रीडम दिया एक्सप्लोरेशन का, जो इसका नेक्स्ट लेवल था। उसके बाद फिर आया कि हम कंप्यूटर लैब में बढ़ाकर पढ़ाने लगे या एक स्मार्ट क्लासरूम में बिठाकर पढ़ाने लगे।
जहां हर रोज स्टूडेंट आते थे, ऑनलाइन करिकुलम हम फॉलो करते थे, क्लासरूम में बैठते थे, या जहां कंप्यूटर लैब्स थी बच्चे वहां लैब में बैठते थे, वहां पढ़ते थे, सिस्टम पर पढ़ते थे, टीचर सिस्टम के साथ पढ़ाता था। दैट वॉज द नेक्स्ट लेवल। इसके बाद फिर अगला लेवल आया जब हम फुल्ली ऑनलाइन करिकुलम डेवलप करने लगे और उसमें अब हम फेस टू फेस को थोड़ा ब्लैंड करने लगे कि पूरा हम टीचिंग लर्निंग ऑनलाइन में करेंगे लेकिन कुछ हैंड्स ऑन के लिए आपको कॉलेज जाना पड़ेगा, आपको स्कूल में जाना पड़ेगा, आपको वर्कशॉप में जाना पड़ेगा, आपको क्लास में आकर लैब में आकर कुछ करना पड़ेगा, बाकी थियोरेटिकल हम आपको सारा ऑनलाइन में पढ़ा देंगे। तो यहाँ देखिए मेजर कंपोनेंट अब ऑनलाइन हो गया और माइनर कंपोनेंट फेस टू फेस हो गया। उसके बाद फुल्ली ऑनलाइन करिकुलम आया जिसमें हमने फेस टू फेस इंटरेक्शन को और इंस्ट्रक्शंस को ऑप्शनल बना दिया कि आपको ऑनलाइन में पूरा पढ़ना है, होंगे आप आओ तो ठीक, ना आओ तो ठीक। और उसके बाद जो रीसेंट डेवलपमेंट है जहां केवल ऑनलाइन है, प्योरली फुली ऑनलाइन करिकुलम है, एडमिशन से लेके एग्जामिनेशन तक learning, they have suggested three designs. They are saying either we are random bits and pieces of online activities with a major face to face ki mainly hum classroom mein padhayenge lekin hum usme alag alag cheeze koi koi classroom koi koi lesson koi koi topic hum online activities ko lekar aayenge ya pura class hum face to face mein lenge lekin usme ek activity online mein karayenge। To is jo aap rackets dekh rahe hain ye different online activities hain which we start blending with the traditional classroom. That was the one model. The second model जिसमें face to face interaction होगा, उसके बाद online tutorials दिए जाएंगे for substantiate the learning and then student फिर face to face mode में आकर presentation देंगे। तो आप इसको एक sandwich model की तरह ले सकते हैं। ये भी एक model है जो blended learning में use होता है। और एक blended है जिसमें हम purely online blending करते हैं लेकिन वहां ऑनलाइन के दो कंपोनेंट ब्लेंड करते हैं। वन इज सिंक्रोनस एक्टिविटीज, अनदर इज एसिंक्रोनस एक्टिविटीज। सिंक्रोनस एक्टिविटीज व्हेन टीचर एंड लर्नर आर प्रेजेंट एट द सेम टाइम, मे नॉट बी फिजिकली एट सेम प्लेस लाइक वी आर हियर थ्रू गूगल मीट, एट द सेम टाइम एट द सेम प्लेटफॉर्म टॉकिंग टू ईच अदर दो वी आर सिटिंग एट आवर प्लेसेस। सो दिस काइंड ऑफ सिंक्रोनस इज देयर एंड एसिंक्रोनस कंपोनेंट इज ऑल्सो देयर। Discussion forums are there, chats are there, activities are there which learners can do, doubt clearing forums are there, so many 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 options are there where we can post certain videos on which they can comment, they can watch later stage, not when we are sharing those. So the asynchronous and synchronous wo kya activity hai unki blending hum kaise karte hain। So generally ye teen models hain jo blending ke use hote hain। Agar hum teeno ko compare kare to jo पहला मॉडल है जिसमें ब्लेंडेड प्रेजेंटेशन और इंटरेक्शंस हैं, वहां फेस टू फेस सेशंस होते हैं एक्टिविटी बेस्ड और उनके साथ हम ऑनलाइन रिसोर्सेस को यूज कर लेते हैं। जनरली जो फ्लिप्ड मॉडल है वो इसके साथ ज्यादा फिट होता है, जो फर्स्ट मॉडल है जिसमें हम कई बार शॉर्ट लेक्चर्स के ऑनलाइन रिसोर्सेस, वीडियोस, पॉडकास्ट, बहुत सारी चीजें यूज करते हैं। उसके बाद हम स्टूडेंट को टू फेस में ट्यूटोरियल, सेमिनार्स, प्रेजेंटेशन, एक्टिविटीज, इंटरेक्शन, ये सारी चीजें कराते हैं। हेनन एंड मैकन ने ये कंपेरिजन प्रेजेंट किया था 2014 में, विच आई एम टेलिंग यू। दूसरा ब्लेंडेड ब्लॉक मॉडल है जो सेकंड मॉडल था, जिसमें हम पहले फेस टू फेस सेशन करते हैं आधा दिन एक दिन, फिर हम उसमें ऑनलाइन कुछ कंपोनेंट देते हैं जो वीकली हो सकता है, जिसमें ट्यूटोरियल सेमिनार्स हो सकते हैं, और उसके बाद फिर हम आकर के उनको फेस टू फेस में प्रेजेंटेशन के लिए कहते हैं। और फुल्ली ऑनलाइन बताया कि शॉर्ट लेक्चर्स हो सकते हैं, वीडियो लेक्चर्स हो सकते हैं, ट्यूटोरियल्स हो सकते हैं, सिंक्रोनस डिस्कशंस हो सकते हैं, एसिंक्रोनस डिस्कशंस हो सकते हैं, कोलेबरेटिव एक्टिविटीज हो सकती हैं, डिस्कशन फोरम्स हो सकते हैं, पैडलेट पे एक्टिविटी कर सकते हैं, जैमबोर्ड पे एक्टिविटी कर सकते हैं, मल्टीपल टूल्स आर देयर जिनको हम यूज कर सकते हैं। तो ये जो मॉडल्स हैं ब्लेंडेड फ्लिप्ड सॉरी ब्लेंडेड लर्निंग के वो यूज होते हैं। जो बहुत पॉपुलर मॉडल है ब्लेंडिंग का वो फ्लिप्ड क्लासरूम है। फ्लिप्ड मतलब हमने क्लास की भूमिका बदल दी। ट्रेडिशनल क्लासरूम में सोचिए ना क्या होता है,
मोस्ट ऑफ अस जब हम स्टूडेंट थे, या अभी आप में से भी कुछ लोग स्टूडेंट हैं, जब हम क्लास में जाते हैं तो हम जाते हैं कि टीचर हमें कुछ बताएगा, कोई नई चीज सिखाएगा, वी विल लर्न दैट एंड देन वी विल कम बैक, वी विल रीलर्न, वी विल प्रैक्टिस, वी विल यू नो डू मैनी थिंग्स एट आवर होम सो दैट वी कैन रिकैप्चुलेट व्हाट हैज बीन टॉट टू अस इन द क्लासरूम. सो द क्लासरूम इज द प्रोमिनेंट प्लेस वेयर लर्निंग रिसोर्सेज और द लर्निंग इज बींग प्रोवाइडेड और फैसिलिटेटेड, एंड वी डू द प्रैक्टिस और प्रोजेक्ट और वॉट एवर आफ्टर द क्लासरूम टू सब्सटेंटिएट दैट लर्निंग. दिस इज द ट्रेडिशनल क्लासरूम मॉडल. फ्लिप्ड में उल्टा होता है. फ्लिप्ड में फर्स्ट वी इंट्रोड्यूस द कंटेंट एंड इंस्ट्रक्शन इन ऑनलाइन मोड विच मे बी एट द होम ऑफ द लर्नर, और अगर उसके ग्रुप एक्टिविटीज की जरूरत है या उस पर कुछ प्रोजेक्ट करने की जरूरत है, कुछ लैब में प्रैक्टिस करने की जरूरत है, देन वी कॉल देम टू प्रैक्टिस व्हाट दे हैव लर्न इन द ऑनलाइन मोड इन क्लासरूम सिचुएशन. तो इसलिए यहां पर मामला पल, इसीलिए हम इसको फ्लिप्ड कहते हैं. सो द कंटेंट इज इंट्रोड्यूस एट होम एंड लर्नर्स प्रैक्टिस एट द स्कूल. अब बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि फ्लिप्ड क्लासरूम में कंटेंट डिलीवरी का मेन मोड वीडियो है. केवल वीडियो है ऐसा नहीं है, हम बहुत सारे मोड यूज करते हैं. आजकल स्कूल एजुकेशन में पॉडकास्ट बहुत अच्छे से यूज हो रहे हैं, इतने सारे पॉडकास्टिंग टूल्स आ गए हैं. मैं आजकल देख रहा हूँ कि यंग यंग टीचर्स जो वीडियो नहीं बना सकते, जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है, जिनके पास स्पेस नहीं है, साउंड नहीं है, लाइट नहीं है, कैमरा नहीं है, बट मोबाइल है. सो मेनी पीपल आर यू नो डेवलपिंग पॉडकास्ट ऑल्सो. तो इट इज नॉट ओनली वीडियो बट रिसोर्सेज विच आर ऑनलाइन रिसोर्सेज आर बींग इंट्रोड्यूस्ड इन द क्लास रूम. ये फ्लिप आया कहाँ से? वॉट डू मीन बाई दिस फ्लिप मॉडल? एक तो फ्लिप का मीनिंग ले सकते हैं दैट इट हैज चेंज्ड. But in a very good blog, I have studied what the flip means. So they are F for flexible learning environment. Traditional classroom में जो learning environment होता था वो बहुत restrictive होता था. Teacher जो पढ़ाएगा उतना पढ़ेंगे, teacher जितना homework देगा पढ़ेंगे. कुछ बच्चे जिनको extra interest है वो extra effort कर सकते हैं, लेकिन minimum आपको उतना करना है. Flexibility नहीं थी, ना place की, ना time की, ना space की, ना genre की. बट फ्लिप्ड मोड में बहुत फ्लेक्सिबिलिटी है. यू कैन लर्न वेयर, यू कैन लर्न फ्रॉम एनी थिंग, यू कैन लर्न फ्रॉम ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट, एनिमेशन, सेल्फ लर्निंग, ग्रुप लर्निंग, कोलैबोरेटिव लर्निंग. मल्टीपल लर्निंग एनवायरमेंट्स आर पॉसिबल. दैट्स व्हाई द एफ ऑफ फ्लिप बिलोंग्स टू फ्लेक्सिबल लर्निंग एनवायरमेंट. देन एल मीन्स द लर्निंग कल्चर. You know, in all online teaching learning situations, the collaboration is the key. Online teaching learning में हम बहुत ज्यादा self learning और single mode learning को prefer नहीं करते कि एक बच्चा अकेले में कुछ कुछ पढ़ता रहे. हम ये मानते हैं कि online learning में learning तब grow करती है जब लोग आपस में जुड़कर एक दूसरे के साथ अपनी learning share करते हैं, एक दूसरे को contribute करते हैं. तो एक combined shared learning culture develop होता है जो flip क्लासरूम करता है. उसके बाद इंटेंशनल कंटेंट होता है. ऐसा नहीं होता कि फ्लिप क्लासरूम में हम कुछ भी पढ़ा देंगे. नो, द कंटेंट विच इज टू बी प्रोवाइडेड इज ऑलवेज इंटेंशनल. इट हैज सर्टेन ऑब्जेक्टिव्स, इट हैज सर्टेन मीनिंग दैट वी आर गोइंग टू प्रोवाइड दिस कंटेंट ड्यू टू दिस रीजन. दीज विल बी द लर्निंग आउटकम्स ऑफ दिस. लाइक फॉर एग्जाम्पल दिस लेक्चर, व्हेन सोमू ऑर्गेनाइज दिस लेक्चर, ही ऑल्सो पुट सर्टेन लर्निंग आउटकम्स दैट After this lecture, these are the expected learning outcomes which are to be achieved by the learners or the students who are observing this session. Then P belongs to the professional educator. If you are using flipped classroom in online teaching learning, you are blending it, then yes, you require certain professional skills about which I have talked before talking the blended learning, that you need to learn certain skills, you need to learn certain things, you need to know how to integrate those, you need to know how to use those, then you can do better. So this is called flip. Flip, there are 4 or 5 models. The first model I have already told you, that is which is called rotation model, jahan self-paced online learning hoti hai, e-learning or micro-learning, apne apne level par. Yahan learners generally individual learn karte hain. Group mein learn kar sakte hain, agar hum unko group learning ki opportunity dein, mana hi nahi hai, but most of the time, उनको हम रिसोर्सेज दे देते हैं, कंटेंट दे देते हैं, वो उस कंटेंट को पढ़ लेते हैं. फिर वो प्रैक्टिस करने के लिए, ग्रुप वर्क करने के लिए, एक्टिविटीज करने के लिए क्लासरूम में आते हैं, जहां वो हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करते हैं उन्होंने जो ऑनलाइन में सीखा है उसकी, और उसके बाद फिर दोबारा से वो कुछ और नया सीखने जाते हैं. सो दिस इज कॉल्ड रोटेशन मॉडल. एक और मॉडल है इसका जिसको हम फ्लेक्स मॉडल कहते हैं.
फ्लेक्स मॉडल में सेल्फ पेस्ड लर्निंग होती है, और सेल्फ पेस्ड लर्निंग होने के बाद दो तरह के ऑप्शंस अवेलेबल हैं, दैट इज कॉल्ड फ्लेक्सिबिलिटी. समटाइम लर्नर मूव्स टुवर्ड्स द कोलेबरेटिव लर्निंग इफ दे वॉन्ट टू लर्न मोर फ्रॉम देयर पियर्स, दे वॉन्ट टू शेयर देयर लर्निंग फ्रॉम पियर्स. बट इफ अ टीचर, बिकॉज यू विल यूज एनी मॉडल, वेदर इट इज अ रोटेशन मॉडल और इट इज अ फ्लेक्स मॉडल, सो इफ यू फाइंड दैट सर्टन लर्नर्स रिक्वायर्ड पर्सनलाइज्ड इंटरवेंशन, नॉट डायरेक्टली दे शुड बी द पार्ट ऑफ कोलेबरेटिव लर्निंग एनवायरमेंट, देन देर इज अ फ्लेक्सिबिलिटी, देन द लर्नर कैन मूव टूवर्ड्स द पर्सनलाइज इंटरवेंशन मॉडल ऑल्सो. तो दोनों ऑप्शन हैं, यू कैन डू इट थ्रू कोलेबरेटिव लर्निंग एज वेल एज द पर्सनलाइज इंटरवेंशन. सो फ्लेक्सिबिलिटी इज देयर विद द फ्लेक्स मॉडल ऑफ ब्लेंडेड लर्निंग. देन एनरिच्ड वर्चुअल मॉडल इज बेसिकली सेल्फ पेस्ड ऑनलाइन लर्निंग, देन वी मूव टूवर्ड्स द मैंडेटरी क्लासरूम ट्रेनिंग और टूवर्ड्स द वर्चुअल मोड टीचिंग लर्निंग विच इज क्लाउड बेस्ड लर्निंग, जिसमें कुछ भी किसी सर्वर पर नहीं है, हम सब कुछ क्लाउड में रखते हैं. लर्नर टीचर ओपन मार्केट में अवेलेबल है, हम उसके साथ मिलकर पढ़ते हैं. ओपन मार्केट मीन्स एनवायरमेंट में, जो हमारा ई एनवायरमेंट है वहां अवेलेबल है. आप लोग अगर इसको इस तरह से देखना चाहें कि आप जिस टॉपिक पर पढ़ रहे हैं, इस टॉपिक पर आपके बीएड के कॉलेज में भी पढ़ाया जाता है, बीएड के टीचर्स भी पढ़ाते हैं, आपके रिसोर्सेज भी हैं, आपको आपकी यूनिवर्सिटी भी पढ़ाती होगी, फिर भी आप एक और प्लेटफॉर्म पर आ गए हैं. आपको टीचर एजुकेटर पर लगा कि ये एक टॉपिक है जिस पर हमें और जानने की जरूरत है, सो यू यूज दिस एंड ऑप्शन ऑल्सो विच इज अवेलेबल इन द क्लाउड इन द एनवायरमेंट, लर्निंग एनवायरमेंट. सो दैट इज कॉल्ड एनरिच्ड वर्चुअल मॉडल, बिकॉज यू आर एनरिचिंग योर एग्जिस्टिंग लर्निंग बाय यूजिंग द वर्चुअल ऑप्शंस. देन देयर इज अलकार्ता मॉडल विच इज बेसिकली द मोस्ट ट्रेडिशनल मॉडल, और जो शुरुआत में हुआ था कि हम लोग क्लासरूम ट्रेनिंग पहले करते थे और उसके बाद उसको सप्लीमेंट्री ऑनलाइन ट्रेनिंग देते थे उसकी क्लासरूम लर्निंग को इंप्रूव करने के लिए. तो हम कोई भी मॉडल अपनाएं, इट ऑल डिपेंड्स हमारे पास रिसोर्सेस कितने हैं, हमारी अपनी स्किल्स क्या हैं, हमारे पास किस तरह के सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, बैंडविड्थ, और हमारी इंस्टीट्यूशनल फ्लेक्सिबिलिटी और लिबर्टी हमारे साथ कितनी है. एज ए टीचर मैं हमेशा मानता हूं कि जब तक इंस्टीट्यूशनल फ्लेक्सिबिलिटी और लिबर्टी नहीं होती आपके साथ, आप एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते. अगर आज मैं इतने सारे एक्सपेरिमेंट करता हूं तो सिर्फ इसलिए क्योंकि मेरी यूनिवर्सिटी मुझे ये फ्रीडम देती है कि विद इन द यूनिवर्सिटी फ्रेमवर्क आई कैन एक्सपेरिमेंट, आई कैन ट्विक विद द टूल्स, आई कैन डू डिफरेंट टाइप ऑफ थिंग्स विद माई लर्नर्स टू बेनिफिट दैम. तो बेनिफिट्स जो ब्लेंडेड लर्निंग के हैं, उसका पहला बेनिफिट तो यही है कि हमको दूर रहकर भी कोलेबोरेशन की अपॉर्चुनिटी मिलती है. जैसे हम अकेले सीख सकते हैं, हम बहुत सारे साथियों के साथ मिलकर कोई एक्टिविटी कर सकते हैं, हम ग्रुप लर्निंग कर सकते हैं, कई बार हम लोग ऑनलाइन एनवायरनमेंट में ग्रुप डिस्कशंस रख लेते हैं, बहुत सारे रिसोर्स पर्सन तीन चार अलग अलग जगहों से आकर सब मिल जाते हैं और हमको नॉलेज प्रोवाइड करते हैं, हम डिफरेंट रिसोर्सेस से नॉलेज कलेक्ट कर सकते हैं, वी कैन लर्न फ्रॉम एनीवेयर. सो इट देयर इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर कोलैबोरेशन, इट हैज फ्लेक्सिबिलिटी विच आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, एंड द इंटरेक्टिविटी इंक्रीज्ड इन ब्लेंडेड लर्निंग विच इज समटाइम्स नॉट पॉसिबल इन द सॉलिटरी लर्निंग, क्योंकि ब्लेंडेड लर्निंग में हमारे पास ज्यादा लोग होते हैं, ज्यादा अपॉर्चुनिटी होती है, ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है, सो वी इंटरेक्ट मोर, एंड मोर वी इंटरेक्ट मोर वी लर्न, सो आवर लर्निंग एनहांस्ड इफ वी यूज द ब्लेंडेड लर्निंग एंड वी बिकम अ वर्चुअल सिटीजन, विच इज बेसिकली द ऑब्जेक्टिव दैट अटेन अ डिजिटल सिटीजनशिप इफ यू वॉन्ट टू बी अ डिजिटल एजुकेटर इन द फ्यूचर. देर आर सर्टेन चैलेंजेज ऑल्सो, ऐसा नहीं चलना चाहिए कि सब कुछ गुडी गुडी है, मैंने सब कुछ अच्छा अच्छा बता दिया तो सब कुछ अच्छा अच्छा है, ऐसा नहीं है. देर आर सर्टन चैलेंजेज विच वी स्टिल नीड टू ओवरकम. टेक्नोलॉजी एक्सेस इज द बिगेस्ट चैलेंज, यू ऑल विल एग्री. इन मेनी रूरल एरियाज आई हैव सीन, आई हैव एक्सपीरियंस, आई हैव डन मेनी सच एक्सपेरिमेंट्स. रिसेंटली आई हैव कंप्लीटेड वन प्रोजेक्ट इन जम्मू एंड कश्मीर वेयर आई हैव ट्रेन मोर देन 20,000 टीचर्स, एंड अनफॉर्चुनेटली द सिचुएशन वॉज मोमेंट माई प्रोजेक्ट वॉज लॉन्च आफ्टर 3 months देर वॉज 370 issue and it was complete lockdown, no internet for months, then internet come but it was only 2G, then few months back it become only 4G. So वहां के लोगों के पास टेक्नोलॉजी एक्सेस नहीं था, मैं कैसे उन तक टेक्नोलॉजी पहुंचा पाता, मैं क्या करता. फॉर्चुनेटली मेरे पास टूल थे, मैं एक ऐसे इंस्टीट्यूशन में हूं कि मेरे पास ज्ञान दर्शन था, मेरे पास स्वयं प्रभा चैनल था जिसके लिए ये इंटरनेट की जरूरत नहीं है, जिसके लिए बैंडविड्थ की जरूरत नहीं है, वहां के लोकल केबल ऑपरेटर को कह के हम वो चैनल टीवी पर चलवा सकते हैं, घरों में टेलीविजन है तो हमने उसका इस्तेमाल किया. सो वी नीड टू लुक व्हाट इज अवेलेबल एट आवर लर्नर्स एंड व्हेनेवर वी आर प्लानिंग एनी टाइप ऑफ ब्लेंडिंग ऑफ टेक्नोलॉजी इन आवर टीचिंग लर्निंग. देन द डिजाइन,
मैं हमेशा ऐसा मानता हूं कि हम लोग कई बार बहुत एंथुजियाज्म में ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग की तरफ चले तो जाते हैं, लेकिन उसके प्रॉपर डिजाइनिंग नहीं करते हम। ना तो कोई इंस्ट्रक्शनल डिजाइन मॉडल फॉलो करते हैं, ना ट्रेडिशनल इंस्ट्रक्शनल डिजाइन मॉडल, ना ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग के डिजाइन मॉडल। हम कोई फ्रेमवर्क नहीं स्टडी करते, हम एनालिसिस नहीं करते, नीड एनालिसिस नहीं करते। हमको लगता है बस इंस्टीट्यूशन ने कह दिया ऑनलाइन में जाना है, लेट अस जंप। पब्लिक प्लेटफॉर्म है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको मैं शेयर कर सकता हूँ, क्रिटिसाइज कर सकता हूँ, उसमें नहीं करना चाहता, बट आई हैव फेल्ट इट इन पास्ट 7-8 ईयर्स ऑफ माइन इन द एरिया ऑफ टेक्नोलॉजी, दैट मेनी टाइम्स वी जंप हरीडली विदाउट प्रॉपर प्लानिंग और विदाउट प्रॉपर डिजाइनिंग द ऑनलाइन क्लासरूम और ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग, वेदर इट इज ब्रांडेड और इट इज फुल्ली ऑनलाइन। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी इज द कंसर्न। मुझे याद है जब ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग हम लोगों ने पैंडमिक में पिछले साल शुरू किया था, इनिशियली देर वर मेनी सेफ्टी इशूज, कितने सारे प्लेटफॉर्म से, कौन सा प्लेटफॉर्म यूज करें नहीं करें, जूम यूज करें कि नहीं करें, मीट यूज करें कि नहीं करें, टीम यूज करें कि नहीं करें, देर वर मेनी मेनी कंसर्न्स, डेटा सेफ्टी, पर्सनल सेफ्टी, इमेज एंड ऑल थिंग्स, दीज आर थिंग्स फॉर, सो दीज आर स्टिल चैलेंजेस, दो मेनी थिंग्स हैव बीन ओवरकम। अब तो एनक्रिप्टेड आ गया है, प्लेटफॉर्म्स अपने इंक्रिप्शन को शेयर करने लगे हैं, प्लेटफॉर्म्स बताने लगे हैं कि वो किस डिग्री तक की सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। आप अपने सिस्टम में, अपने लैपटॉप्स में बहुत सारे सिक्योरिटी ऑप्शन मूव कर सकते हैं, बट स्टिल इट इज अ चैलेंज। द फिफ्थ चैलेंज इज स्किल डेवलपमेंट, सपोर्ट एंड ट्रेनिंग। आई थिंक आई एम फॉर्चुनेट एनफ टूडे प्रोफेसर श्रीनिवास इज हियर एंड ही इज डूइंग यू नो वंडर्स फॉर पास्ट ऑलमोस्ट आई थिंक 5 or 6 years, ही हैज ट्रेन थाउजेंड्स ऑफ द टीचर्स इन द कंट्री फॉर ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग, फॉर ब्लेंडेड लर्निंग, फॉर मूक। आई एम वन ऑफ हिज स्टूडेंट्स, so I can say proudly that what sir was doing, sir is trying to develop the basic skills among the higher education faculty, but still we need to work a lot to develop such skills in the school education. If I am not wrong, then around 95 lakh school teachers are there in our system, out of which around 45 to 50 lakhs in government system and around 45 lakhs in private system, but hardly even 10% bhi abhi shayad completely trained nahi honge. So that is the area where we need to focus. That's why this new education policy has brought a very good initiative that every school teacher need to attain 50 hours of professional development program every year. It may be of around 2 credit if I talk about the online and ODL mode credits. So hame school education mein skill development karna hoga agar hame online education ko school level par le jana hai. Jab tak hamara teacher train nahi hoga, jab tak teacher comfortable nahi hoga, हम कितनी भी पॉलिसी बना लें, कितने भी टूल्स डिजाइन कर लें, कितने भी प्लेटफॉर्म्स खड़े कर लें, चैनल्स शुरू कर दें, वो सक्सेसफुल नहीं होगा जब तक टीचर उसको तैयार नहीं है लेने के लिए, और टीचर तब तैयार होगा जब टीचर खुद उसको एक्सपीरियंस करेगा। सो दैट्स व्हाई वी रिक्वायर टू मोटिवेट ऑल्सो टू द टीचर्स एंड लर्नर्स टू यूज द टेक्नोलॉजी, टू यूज द ब्लेंडेड लर्निंग प्रैक्टिसेस। अपने प्रेजेंटेशन के आखिरी हिस्से में मैं 10 मिनट में ये बात करूंगा, मुझे एक और टॉपिक दिया गया था वेब 2.0। एक्चुअली हम लोग अभी वेब 2.0 में है नहीं, वेब 2.0 तो 2010 में खत्म हो गया, अभी तो हम वेब 4.0 में आ गए हैं। सो आई थॉट दैट लेट मी इंट्रोड्यूस द होल होल स्कीम ऑफ वेब, दैट हाउ दिस हैज गॉन। तो वेब स्टार्ट हुआ था पीसी एरा से, 80s में, 70, 80, 89, 90 का जो दौर था, जहां केवल डेस्कटॉप था, जहां केवल वन वे कम्युनिकेशन था, वो पीसी एरा था। उसके बाद वेब बनाया जब इंटरनेट आ गया। इंटरनेट की शुरुआत के जो दौर थे, शुरू के 10 साल, अगर हम 10-10 साल को माने, एक मोटा मोटा ले लें, मैंने कई जगह इसी क्लासिफिकेशन को 10 ईयर्स में देखा है, तो जो इनिशियल 10 ईयर्स थे वो वन वे थे। इंटरनेट पर कुछ है या कंप्यूटर पर कुछ है, वो मिलेगा स्टूडेंट को, दे दिया जाएगा। फिर एक इंटरेक्टिविटी का दौर आया, WWW से हम सेमेंटिक वेब्स की तरफ बढ़े, वो वेब 2.0 का दौर था, जब हमने विकीज डेवलप किए, वेबलॉग, सोशल मीडिया आ गया, सोशल मीडिया वेब 2.0 के दौरान आया था। फिर हम लोग वेब 3.0 में आ गए, जहां बिडजेट सूट करने लगे, सिमेंटिक सर्च हो गई, मल्टीपल चीजें आ गई, मैशअप्स होने लगे, और आज हम डिस्ट्रीब्यूटेड लर्निंग की बात कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रहे हैं, वेब 4.0 की बात है, और फ्यूचरिस्ट तो वेब 5.0 तक प्लान कर चुके हैं। तो मुझे लगा कि इन पांचों जनरेशन पर 2-2 मिनट देना चाहिए। जो फर्स्ट जनरेशन थी, जिसको हम 1990 से या 89 से 2000 की जनरेशन मान सकते हैं, जो रीड ओनली वेब था, अर्थात इंटरनेट पर कुछ इंफॉर्मेशन डाल दी जाती थी और यूजर्स उसको कंप्यूटर पर या नेट पर बैठकर पढ़ सकते थे। स्टैटिक वेबसाइट्स थी, इंफॉर्मेशन लोड होती थी, हम उसको पढ़ लेते थे, डाउनलोड कर लेते थे, सेव कर लेते थे, बस इंटरेक्टिविटी नहीं थी। लेकिन जो वेब 2.0 आया, उसमें इंटरेक्टिविटी हो गई,
इंटरेक्टिविटी विद द मशीन एंड इंटरेक्टिविटी विद अदर पार्टिसिपेंट्स। तो ये जो वेब 2.0 का दौर था ये पीपल सेंट्रिक हो गया, ये बहुत पार्टिसिपेटिव हो गया, और इसको हम लोग इसलिए रीड एंड राइट वेब भी कहते हैं। अगर आप देखें तो इसमें इंटरनेट आ गया, कम्युनिटीज डेवलप होने लगी, विकीज डेवलप हुए, हम लोग वीडियो शेयर करने लगे, यूट्यूब आया, ब्लॉग्स लिखने लगे। याद करिए एक बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म आया था फेसबुक से पहले, पता नहीं आप लोगों में से कितने लोगों ने उसको कभी यूज हुआ होगा, जिसको हम लोग कहते थे ऑर्कुट। ऑर्कुट बहुत पॉपुलर था हमारे कॉलेज डेज में, जब हम लोग इनिशियली टीचिंग लर्निंग में एंटर हुए थे, 2000 का दौर था, तो ऑर्कुट सबका अकाउंट होता था। आज तो शायद ऑर्कुट बंद हो गया, हम लोग का अकाउंट भी नहीं है, कभी देखते भी नहीं है कि वो है भी कि नहीं है। बट दैट वॉज द स्टार्टिंग ऑफ वेब 2.0। फिर सोशल नेटवर्किंग शुरू हुई, इंटरेक्टिविटी शुरू हुई, तो ब्लॉग्स, फेसबुक, यूट्यूब, सब सारी चीजें वेब 2.0 में आ गई। लोग एक दूसरे के साथ कोलेबोरेट करने लगे, आइडियाज शेयर करने लगे और नई इंफॉर्मेशन जनरेट होने लगी। दैट वॉज द वेब 2.0। फिर सिमेंटिक वेब का दौर आया, जो पिछले 10 साल थे, जिसको हम वेब 3.0 कहते हैं। अगर हम उसमें देखें तो यहां पर हमारा फोकस इंडिविजुअल यूजर और मशीन पर हो गया। हम अब पहले जो देते थे वो सबके लिए इंफॉर्मेशन देते थे, लेकिन अब हम इंडिविजुअल इंफॉर्मेशन देने लगे। आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपके सिस्टम पर आएगी, आपको जो नहीं चाहिए वो नहीं आएगी। तो हम लोग कंप्यूटर्स ऑटोमेटिकली कंक्लूजन्स लेने लगे और डिसीजंस लेने लगे। जैसे आप किसी दिन गूगल पर जाकर अपने लिए एक शर्ट खोजते हैं, और उसके बाद आप कोई भी वेब पेज खोलते हैं अगर, और अगर उस वेब पेज ने या उस वेब एप्लीकेशन ने एडवर्टीजमेंट अलाउ किए हुए हैं और वो एक मोनेटाइज पेज है, तो तुरंत आपको शर्ट के एड डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के वहां ऑटोमेटिकली आने लगते हैं। आप गलती से एक दिन शर्ट खोजेंगे, आपको अगले एक हफ्ते तक इंटरनेट पर शर्ट के ऐड दिखाई देते रहेंगे हर वेब पेज पर जो आप खोलेंगे। कंप्यूटर को लगता है कि आपको ये चाहिए, तो वो डिसीजन आपने नहीं लिया, कंप्यूटर ने वो डिसीजन लेना शुरू कर दिया, वो सर्टेन टाइप ऑफ रीजनिंग यूज करने लगे। तो इस तरह से एक तरह से जो वेब 3.0 का दौर था, जो अभी अभी खत्म हुआ है, वो बेसिकली लोग और मशीन, पीपल और मशीन, इनके बीच इंटेलिजेंट कनेक्शन पर फोकस करने लगा। फिर हम वॉइस सर्च करने लगे, छोटे छोटे बच्चे आजकल वो टाइप नहीं करते थे, वो गूगल खोलेंगे, माइक पर क्लिक करेंगे, कुछ भी बोलेंगे उनके सामने आ जाएगा। हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करने लगे, हम IoT इंटरनेट ऑफ थिंग्स की बात करने लगे। ये सारी चीजें वेब 3.0 में थी, जो वेब 2.0 में नहीं थी। इससे आगे बढ़ गए हम लोगों के साथ कनेक्ट होने लगे, हमने एक तरह का पूरा इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर तैयार कर लिया, एक क्लासिफिकेशन होने लगा, ऑटोमेटिकली सॉर्टिंग होने लगी, लेबलिंग और टैगिंग होने लगी, हम लोग नेविगेशन की तरफ चले गए। बहुत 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 चीजें पिछले 10 साल में इंटरनेट की दुनिया में बदली हैं, जो 2.0 के दौर में नहीं थी, ये सब वेब 3.0 में हुआ। फिर वेब 4.0 आया, जो आज का वेब है। आज के वेब में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का डोमिनेशन है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डोमिनेशन का मतलब द कैपेसिटी ऑफ अ कंप्यूटर टू कम्युनिकेट, रीजन एंड बिहेव जस्ट लाइक अ ह्यूमन। आप जो भी करोगे कंप्यूटर पर, वो उसको एनालाइज करेगा इंटरनेट की मदद से, उसको आपके साथ कम्युनिकेट करेगा उसको, और वो एक ह्यूमन की तरह बिहेव करेगा। तो ये माना जाता है कि जो वेब 4.0 का दौर है, 2030 तक का जो दौर रहेगा, इसमें इतना ग्रोथ होगा कि इट विल बी एज इंटेलिजेंट एज द ह्यूमन ब्रेन। अगर आजकल हम ऑगमेंटेड रियलिटी की बात करें, वर्चुअल रियलिटी की बात करें, ब्लॉकचेन्स की बात करें, ये सब आज के एप्लीकेशन है, इस जनरेशन के एप्लीकेशन है, और बहुत जल्दी ये एप्लीकेशन हमारे क्लासरूम में होंगे। ARVR पर बहुत एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, NCERT बहुत काम कर रही है ARVR पर, मुझे पता है। ब्लॉकचेन्स पर ऑलरेडी काम होने लगा है कई यूनिवर्सिटीज में, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में तो हो ही रहा है एटलीस्ट। तो ये सब जो चीजें हैं, ये सब हमारे एजुकेशन का हिस्सा होने वाली हैं इन 10 सालों में। तो अगर हम यंग हैं, हम आज BEd कर रहे हैं, हम आज MEd कर रहे हैं, हम जब मार्केट में आएंगे, हम जब जॉब मार्केट में आएंगे, हमें इन सब चीजों के बारे में तब नॉलेज होनी चाहिए। फिर एक प्रोजेक्शन है कि 2030 के बाद क्या होगा, दैट इज वेब 5.0। मैं कल ही किसी से बात कर रहा था कि आजकल हर जगह वेब 5.0, एजुकेशन 5.0, इसके अलावा कोई कुछ बात करता नहीं है, जिसको लोग कहते हैं ये एक टेलीपैथिक वेब होगी या एक सिम्बियोनेट वेब होगी। सिम्बियोनेट वेब का मतलब कि उस दौर में ऐसा माना जाता है कि ब्रेन में चिप्स इम्प्लांट होने लगेंगे। सो इट इज अ फ्यूचरिस्टिक मॉडल दैट द ब्रेन इम्प्लांट्स विल बी वेरी पॉपुलर एंड द चिप विल कम्युनिकेट डायरेक्टली विद योर ब्रेन। तो आपने अगर कोई सवाल सोचा और आप कंप्यूटर के सामने बैठे हैं, तो आप टाइप करने की जरूरत न, बोलने की जरूरत है, आप सोचेंगे और कंप्यूटर उसका आंसर ढूंढना शुरू कर देगा, वो एक वेब पेज खोल देगा, क्योंकि आपके पास वो चिप होगी, ऐसा माना जाता है।
वो ब्रेन चिप ब्रेन में हो सकती है, वो माइक्रोचिप हैंड में हो सकती है, और उस चिप के माध्यम से आपके जितने डिवाइसेस हैं, कंप्यूटर, टैबलेट, मोबाइल, ऑल विल बी कनेक्टेड, सिंक्रोनाइज्ड एंड इंटीग्रेटेड. आजकल बहुत सारा सिंक्रोनाइजेशन तो होने लगा है. आजकल आपका जैसे आप एप्पल के अगर प्लेटफॉर्म्स देखेंगे तो एप्पल की वॉच, एप्पल का लैपटॉप, एप्पल का फोन, सब एक दूसरे से कनेक्टेड है. आपका मेल आता है वो भी आपकी वॉच में आ जाता है, आपका वहां व्हाट्सएप मैसेज आता है वो भी आप अपने वॉच में देख लेते हो. सो दिस इज द फ्यूचर. इन फ्यूचर इवन एवरीथिंग विल बी कनेक्टेड विद अ माइक्रोचिप विच विल मे बी इन योर ब्रेन और मे बी इन योर हैंड. आई एम नॉट श्योर वेयर इट बी, बट द फ्यूचर इज दैट. सो इफ दिस इज द फ्यूचर, then what will be the future of education in the digital world? Let me finish it in 5 minutes. I think I have taken some extra time. So the future of education is the artificial intelligence and intelligent learning applications, augmented reality and virtual reality, blockchain, learning on demand, and digital assessment. Agar main paanch ki brief mein baat karun, to artificial intelligence basically differentiated or individualized learning ko badhava degi. Abhi hamare classroom mein kya hota hai, hum ek average class ko dhyan mein rakhkar lecture taiyar karte hain. हम हर एक इंडिविजुअल की नीड्स के हिसाब से लेक्चर तैयार नहीं करते, लेकिन जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज होगा तो हर एक बच्चे की नीड के अकॉर्डिंग कस्टमाइज्ड करिकुलम का दौर आ जाएगा, और हर लर्नर के लिए शायद हम एक अलग करिकुलम देने लगे. यूनिवर्सल एक्सेस हो जाएगी सेम कंटेंट की अक्रॉस द कंट्री, अक्रॉस द वर्ल्ड. अभी हिंदी मीडियम के बच्चे अंग्रेजी में नहीं पढ़ सकते, अंग्रेजी मीडियम के बच्चे हिंदी में नहीं पढ़ सकते, गुजराती के बच्चे अंग्रेजी में नहीं पढ़ सकते, असमीज कहते हैं हमें हिंदी असमीज चाहिए, बंगाली कहते हैं हमें बंगाली चाहिए, सबके लिए अलग अलग तैयारी करनी पड़ती है. बट दिस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विल फैसिलिटेट अस टू ट्रांसलेट एंड ट्रांसक्रिप्ट द सेम कंटेंट इन टू द लैंग्वेज ऑफ द लर्नर. सो द सेम रिसोर्स विल बी एक्सेसिबल अक्रॉस द वर्ल्ड टू द लर्नर्स इन दियर लैंग्वेज. सो देयर विल बी यूनिवर्सल एक्सेस. मेनी एडमिनिस्ट्रेशन टास्क, attendance and all these things, basic things which many times teachers spend a lot of time in, that will be automated, and even the tutoring and support outside the classroom will be possible on the basis of individualized or personalized analysis with the help of artificial intelligence. Augmented reality koi nayi cheez nahi hai, hum log bahut sari cheeze already use kar rahe hain, Google Glass hum use kar rahe hain, gaming aur bahut sare dusre artificial intelligence ke app hai. Mujhe nahi pata aap mein se kitne logon ne sky map try kiya hai, jin logon ke paas acha एंड्रॉयड फोन है जरा वो स्काई मैप टूल डाउनलोड करें, ऐप डाउनलोड करें, और रात को जब बहुत आसमान खुला हो, तारे दिख रहे हो, आप सिर्फ उस मैप को ऑन करिए, उस ऐप को ऑन करिए, और आसमान की तरफ अपने मोबाइल के कैमरे को कर दीजिए. वो कैमरा आसमान में जो तारे दिख रहे होंगे उनको कैप्चर करेगा, और उसके बाद उसके बारे में पूरी डिटेल आपको दे देगा. ज्योग्राफी में इसका बड़ा यूज है कि वो कौन सा कॉन्स्टिलेशन है, ये कौन सा स्टार है, इसकी क्या नाम है, कहाँ खोज हुआ. So such type of, you know, realistic information will be available on your system. हम लोग wearables devices की बात करने लगे हैं. अभी तक हम लोग केवल entertainment के लिए wearable devices use करते हैं. But I have seen a classroom in Singapore that in the primary classroom, every student is sitting with a wearable device. So that is a future. This is the image of that classroom. You can see that the augmented reality and virtual reality will be going to be prevalent. You can discuss a concept in a classroom, but it will be available with all the learners across the world. They may be in their house, but they will feel that they are in the classroom. So, we can history ka event, history ke beech khade hokar, ladai ke maidan mein khade hokar padha sakte hain. Medical procedures mein use kar sakte hain, scientific experiment kar sakte hain. Bahut sari cheeze hain jo AR VR mein possible hain aur classroom mein hongi. Ek bada acha survey kiya tha Samsung ne, I think 3 or 4 saal pehle. सर्वे का ये इमेज है. ये सर्वे कहता है टीचर्स पर बहुत बड़े नंबर पर सर्वे हुआ और उसके बाद सैमसंग वियरेबल डिवाइसेस के मार्केट में जंप किया. तो सर्वे कहता है कि बहुत सारे टीचर्स ये सोचते हैं कि ज्योग्राफी, हिस्ट्री, साइंसेज, नेचुरल साइंसेज पढ़ाने में वीआर बहुत मदद करेगा. आप लोग ये सर्वे एक्सप्लोर करके आगे फर्दर इसको पढ़ सकते हैं. ब्लॉकचेन एक टेक्नोलॉजी है जो पेपर्स को रिप्लेस करेगी. ओपन बैच सिस्टम होगा जहां हम अपने क्रेडेंशियल्स के लिए गैदरिंग करेंगे. अभी हायर एजुकेशन में ऑलमोस्ट हम एक सेम पैटर्न नोटिफाई यूजीसी कर चुकी है, जिसको हम लोग कहते हैं एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, कि आगे आने वाले समय में आपको एक ही यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेके सारा करिकुलम वहीं पढ़ने की जरूरत नहीं है. अगर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में अलग अलग यूनिवर्सिटी 50 कोर्स ऑफर कर रही है 4-4 क्रेडिट के, आपको पता है कि एक यूनिवर्सिटी में अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए 72 क्रेडिट चाहिए, तो आप कोई भी 72 क्रेडिट्स के कोर्सेज पढ़िए, अपने एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट में कलेक्ट करते जाइए. जब 72 क्रेडिट हो जाए, जिस भी यूनिवर्सिटी से या जो भी नॉर्म्स हैं उसके अकॉर्डिंग आप उस यूनिवर्सिटी के पास जाएं और आप कहें कि मैंने 72 क्रेडिट के कोर्स कंप्लीट किए हैं जो आपके करिकुलम से मैच करते हैं, मुझे ये डिग्री दी जाए.
So we will collect the open credentials, open credits, open badges, and we can convert it into a certificate, diploma, or degree later on. We may not take admission in the program. We may take admission in the course. In our university, we have this year started the course-based admission. तो अगर कोई मेरे पूरे करिकुलम में चार साल के एडमिशन लेना नहीं चाहता तो मेरे एक कोर्स में एडमिशन ले सकता है. मेरा लर्निंग एंड टीचिंग का जो स्वयं पर कोर्स है, मेरे पास तो 2000 स्टूडेंट ही है रेगुलर बीएड में, 2500, लेकिन उस कोर्स को 10,000 स्टूडेंट लेते हैं तो वो और जगह के स्टूडेंट लेते हैं, वो पूरे बीएड में एडमिशन नहीं लेते, वो मेरा केवल एक कोर्स करते हैं. हमने यूनिवर्सिटी में कोर्स बेस्ड एडमिशन इस साल से शुरू कर दिया है. सो दिस इज द फ्यूचर. देन जितने ट्रस्टेड ब्रांड्स हैं, बड़े यूनिवर्सिटीज हैं, वो सबके लिए अवेलेबल होंगे. अब हमको जेएनयू में एडमिशन लेने की जरूरत नहीं है. अगर जेएनयू ऑनलाइन में मास्टर ऑफ संस्कृत शुरू करने जा रही है तो कहीं से भी कोई भी बच्चा उनको ऑनलाइन कोर्स कर लेगा. उसके लिए उसको वहां एंट्रेंस दे के बैठ के आने की जरूरत नहीं पड़ेगी. दिल्ली यूनिवर्सिटी में जरूरत नहीं पड़ेगी, इग्नू में जरूरत नहीं पड़ेगी, जामिया में, बीएचयू में, कहीं भी जरूरत नहीं पड़ेगी. सो दीज आर द फ्यूचर. और इन बैजेज का एक्सेस कोई भी कहीं से भी कर सकता है, एम्प्लॉयर भी. ये बैच कोर्सेज ओपन यूनिवर्सिटी ने भी शुरू किए थे कुछ साल पहले, तो कोई भी इसको कहीं से भी एक्सेस कर सकता है, टीचर भी, स्टूडेंट भी, एम्प्लॉयर भी, और स्टूडेंट अपने बैजेस को कलेक्ट कर सकता है. एवरीथिंग विल बी इन द क्लाउड एंड एवरीवन कैन एक्सेस द क्रेडेंशियल्स. लर्निंग ऑन डिमांड. अभी हमारा साल में दो बार या एक बार एडमिशन होता है, फ्यूचर में रोलिंग रजिस्ट्रेशन होगा. आपको जब मर्जी एडमिशन ले लीजिए, जब मर्जी नॉलेज कलेक्ट करिए, और उसके बाद आपको जब चाहिए तब आप पढ़ना स्टार्ट करिए. तो कोई ड्यूरेशन जुलाई साइकिल, जनवरी साइकिल शायद ये फ्यूचर में नहीं होगा. असेसमेंट डिजिटल होगा, फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर्स ऑलरेडी हैं. एनटीए ने कुछ एक्सपेरिमेंट अभी पिछले साल किया है कुछ एग्जाम्स में, कि उन्होंने घर पर एग्जाम कराए और फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर यूज किया कि वो बच्चा इधर उधर तो नहीं देख रहा है, वही बच्चा है, कोई और तो नहीं है. रेटिना मूवमेंट भी सॉफ्टवेयर ऑलरेडी अवेलेबल है कि बच्चा किसी और से क्यूज तो नहीं ले रहा है ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन, वो भी कंपेयर हो सकता है. माउथ और लिप मूवमेंट को ट्रेस किया जा सकता है कि स्टूडेंट अपने आप से बोल रहा है या कोई और उसकी जगह बोल रहा है. थर्मल कैमरा डिटरमाइन कर सकता है कि जिस रूम में बच्चा बैठकर एग्जाम दे रहा है वहां का टेम्परेचर तो सडनली राइज नहीं हो रहा है, कोई और पर्सन तो वहां नहीं है. या क्वेश्चन आंसर वर्बली भी पूछे जा सकते हैं वॉइस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर से, जिससे इंश्योर किया जाए कि जो व्यक्ति आंसर दे रहा है वो वही है जिससे पूछे जा रहे हैं. तो बहुत बहुत संभावनाएं हैं. आई मस्ट से एक घंटे में बहुत सारी चीजों पर बात करना पॉसिबल नहीं था. जितना मेरे लिए पॉसिबल था आई ट्राइड. नाउ आई थिंक लेट मी स्टॉप एंड इट इज ओपन फॉर द डिस्कशन विद ऑल ऑफ यू. Let me stop sharing first. Fabulous deliberation, sir. I have no words to skill kya bolu. Each and everything so was cleared in a very crystal clear manner, and of course in a bilingual way. I think हमारे सभी learners इससे लाभान्वित हुए होंगे. और कार्यक्रम की अगली कड़ी में मैं Q&A सेशन यानी क्वेश्चन आंसर सेशन को बढ़ाते हुए सबसे पहला प्रश्न लेना चाहूंगी रमिता साहा मैम का जी. उनका क्वेश्चन है व्हाट आर द एग्जांपल्स ऑफ एआई दैट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूजिंग इन एजुकेशन सिस्टम प्रैक्टिकली. राइट नाउ वी आर नॉट यूजिंग मच, राइट नाउ वी आर नॉट यूजिंग मच, बट देयर आर पॉसिबिलिटीज. फॉर एग्जांपल एवरी लर्नर, एवरी इंडिविजुअल हैज इट्स ओन नीड्स, इट्स ओन पेस ऑफ लर्निंग. मैं अक्सर एक बात कहता हूं जो थोड़ी सी खराब लग सकती है किसी को, तो उसके लिए मैं पहले से क्षमा मांग लूं. हम लोग एक स्कूल में बहुत सारे बच्चों को एडमिशन देते हैं, एडमिशन देने के बाद उनको एक करिकुलम देते हैं और सबको एक बराबर टाइम देते हैं कि आपको 6 महीने में यह पाठ्यक्रम पूरा करके परीक्षा देनी है, 1 साल में यह पाठ्यक्रम पूरा करके परीक्षा देनी है. हम ये कभी नहीं सोचते कि कितने बच्चे हैं जो 1 साल में इस पाठ्यक्रम को पढ़ने के लायक हैं. हो सकता है कुछ बच्चे हों जो उस पाठ्यक्रम को 6 महीने में खत्म कर दें, कुछ बच्चे हों जिनको शायद वो पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए उनकी पेस ऑफ लर्निंग, उनकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज, शायद उनको 1.5 साल 2 साल का समय चाहिए. हम वो फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देते और फिर हम कहते हैं कि इसके कम नंबर रह गए, इसके ज्यादा नंबर आ गए, क्योंकि उस बच्चे को जितना समय पढ़ने और सीखने के लिए चाहिए उतना हमने दिया ही नहीं, क्योंकि टेक्नोलॉजी नहीं थी ना, हमारे पास ट्रेडिशनल सिस्टम था. टेक्नोलॉजी में वो फ्लेक्सिबिलिटी है. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन चीजों को एनालाइज कर सकती है कि लर्नर की पेस ऑफ लर्निंग क्या है, एक लर्नर का अटेंशन स्पान क्या है. हम लोग अक्सर, बहुत सारे लोग हम लोग यूट्यूब पर, फेसबुक पर लाइव करते हैं. हम और सोमू तो ऑलमोस्ट पिछले 3 साल से फेसबुक लाइव कर रहे हैं और टीचर एजुकेटर वाले प्लेटफॉर्म पर हम लोगों ने बड़ा एक्सपेरिमेंट पिछले साल 100 सेशन लाइव करके शुरू किया था. मैं भी अपना रेगुलरली करता ही हूँ एवरी वेडनेसडे सैटरडे.
मैं एनालाइज करता हूं कि लर्नर्स रिटेंशन स्टिल इज अ प्रॉब्लम इन ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग. इफ द स्टार्टिंग 15-30 सेकेंड्स यू आर नॉट एबल टू रिटेन यूर लर्नर, दे विल जस्ट कम क्लिक एंड गो एंड यू विल बी हैप्पी आई एम हैविंग 10,000 व्यूज. मैं हमेशा बोलता हूं लाइव सेशन में ये एनालाइज करो कि कंटिन्यूअस कितने लर्नर आपके सेशन में रहे. हो सकता है आपके व्यूज 20,000 हों, लेकिन अगर 50 लोग या 100 लोग भी आपके सेशन में कंटिन्यूअस 50 मिनट नहीं रहे, इट मींस यू आर नॉट एबल टू हुक दैट थिंग ना. सो दैट पॉसिबिलिटी इज विद द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैन एनालाइज एवरी लर्नर्स कैपेबिलिटी, कैपेसिटी, नीड, रिक्वायरमेंट एंड प्रोवाइड पर्सनलाइज्ड इंस्ट्रक्शन अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ द लर्नर, व्हिच समटाइम्स नॉट पॉसिबल इन ट्रेडिशनल क्लासरूम टीचिंग. आई थिंक आई हैव आंसर्ड द क्वेश्चन. वेरी वेल सर, आंसर आपने बहुत अच्छे से दिया. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम ज्योति त्यागी मैम. शी हैज आस्क्ड व्हाट इज द टेक्नोलॉजी सपोर्टेड इंस्ट्रक्शन. ओके, टेक्नोलॉजी सपोर्टेड इंस्ट्रक्शन. देयर आर थ्री फोर टेक्नोलॉजिकल जर्गन्स. लाइक वन इज टेक्नोलॉजी मीडिएटेड लर्निंग, अनदर इज टेक्नोलॉजी सपोर्टेड लर्निंग, देन यू नो टेक्नोलॉजी इनेबल्ड लर्निंग. So there are multiple terminologies. As far as the technology supported learning is instruction or supported learning is concerned, the traditional teaching learning, which is going on in the classroom, you use technology for supported role. You have not integrated it. You have not made it as a compulsory component of your teaching learning, of your planning. अगर lesson plan की बात करूँ, हमने lesson plan पढ़ा बनाया और लेसन प्लान में हम कुछ पढ़ा रहे हैं, हमको कुछ चीज पढ़ाने के लिए और ज्यादा बच्चों को समझानी है, तो हम उसको एक एडिशनल टेक्नोलॉजी दे देते हैं, सपोर्ट दे देते हैं टेक्नोलॉजी से. हम वो सपोर्ट इंटरेक्शन के फॉर्म में दे सकते हैं, हम वो सपोर्ट क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में दे सकते हैं, हम वो सपोर्ट आजकल व्हाट्सएप के फॉर्म में देने लगे. कुछ लोगों को लगता है कि व्हाट्सएप पे 4 वीडियो शेयर कर दिए तो ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग हो गई. सो यू नो, सो ऑल दीज आर सपोर्ट्स. दिस इज नॉट, वी हैव नॉट प्लान्ड प्रॉपरली, बट द मोमेंट वी विल प्लान आवर लेसन, कि अगर हम 5E की बात करूं कि हाउ वी विल एंगेज द लर्नर, वेयर वी विल यूज टेक्नोलॉजी वाइल एंगेजिंग, वेयर वी विल यूज टेक्नोलॉजी. सो व्हेन वी प्लान टेक्नोलॉजी ईच एंड एवरी स्टेप ऑफ टीचिंग लर्निंग एंड वी डिसाइड, देन इट बिकम अ ब्लेंडिंग, राइट? या नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज. If there is any. Yes, yes, ma'am. Sir, there is another question from Madhu Smita Nayak, ma'am. The question is, sometime it happens in online teaching learning program that the students are not interactive and became a one-way process in which makes teachers so much demotivating. It's of course happening with me also. What can you suggest for this situation? No, I think the problem is with the teacher, not with the learner. I never find the problem with the learner very easily. Because the problem is कि हम जब online teaching learning plan करते हैं, हम में से कितने लोग हैं जिसमें interactivity कितनी होगी ये भी plan करते हैं. कहाँ कहाँ interactivity होगी ये भी plan करते हैं. हम video share करते हैं, लेकिन क्या हम एक interactive video बनाकर share कर सकते हैं? क्या हमारा 5 मिनट का video है, हम उसके बीच में questions insert कर सकते हैं क्या? क्या हम उन एप्स को यूज कर सकते हैं? क्या हम मिंटीमीटर और कहूट जैसे एप्स यूज करके बीच बीच में छोटे गेम से क्विज प्लान कर सकते हैं क्या? क्या हम चैट को यूज करके, पोल्स को यूज करके इंटरेक्टिविटी डिजाइन करते हैं क्या? तो जब हम सोचेंगे कि हमको केवल लेक्चर डिलीवर करना है एक पावर पॉइंट लेकर, तो फिर ऑटोमेटिकली जो है वो इंटरेक्टिविटी कम होगी. इफ वी वॉन्ट टू मेक आर टीचिंग लर्निंग इंटरेक्टिव, वी नीड टू प्लान अकॉर्डिंगली. All types of interactions we need to plan, where it will be activity based interaction, where it will be question based interaction, where it will be sharing based instruction. We need to learn certain collaborative learning techniques like think pair share and multiple techniques are there which are still useful for online teaching learning. So we need to plan accordingly. Problem ye hai ki hum planning nahi karte, hum lecture lete rehte hain, fir hum achanak se sochte hain acha 40 minute ho gaye, chalo ab sawal poocho. अब सवाल तो वही पूछेगा, पता नहीं उस 40 मिनट में से कितने लोगों ने मुझे देखा. अब मैं तो प्रेजेंटेशन दे रहा था, मेरी पीपीटी तो स्लाइड में खुली थी, मुझे नहीं मालूम कि आप में से कितने लोग पूरे 50-60 मिनट यहां रहे, कितने लोग खाली वीडियो ऑन करके चले गए.
अब या तो मैंने आज मैंने किया नहीं वरना या तो फिर मैं वो जो इनबिल्ट एक्सटेंशन है अटेंडेंस का वो ऑन करके रखूं तो मुझे पता लगता रहता है कि गूगल मीट में कौन कितने बजे आया, कौन कब तक रुका, कौन कितनी बार लॉग आउट किया, कौन कितनी बार लॉग इन किया, वो पूरी एक्सेल शीट मेरे पास आ सकती है। लेकिन ये क्लासरूम टीचिंग लर्निंग नहीं है इसलिए हम वो यहाँ नहीं कर सकते। लेकिन आपको इंटरेक्टिविटी प्लान करनी पड़ेगी। इंटरेक्टिविटी ऐसे नहीं आती लेकिन अगर प्लान करते हैं, मेरा अपना अनुभव व्यक्तिगत अनुभव है कि अगर हम इंटरेक्टिविटी प्लान करते हैं तो क्लासरूम इंटरेक्टिव होता ही है। ऑफ कोर्स सर, इंटरेक्शन इज द बेस्ट आंसर, कि एक कीवर्ड है आपके आंसर का और डेफिनेटली वी विल थिंक अबाउट दैट कि हम इंटरेक्टिविटी ज्यादा रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पूछा गया श्याम सर ने, और इनका क्वेश्चन है व्हाट इज वेब 3.0 एंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन 3.0 एंड 4.0। अरे मैंने अभी तो पूरा सारा टेबल बताया, मैं दोबारा से बता देता हूँ। देखिए ये जो जनरेशंस ऑफ वेब है, ये जो जनरेशंस ऑफ वेब है, ये जनरेशंस ऑफ वेब डिजाइन हुए हैं विद द ग्रोथ ऑफ द टेक्नोलॉजी। फर्स्ट जनरेशन की जो वेब थी वो वन वे वेब थी, एक दिशीय ज्ञान था। कंप्यूटर पर कुछ अवेलेबल है, इंटरनेट पर कुछ अवेलेबल है, आपको सिर्फ वो पढ़ने को मिलेगा। फिर हमने इंटरेक्टिविटी लाई, सेकेंड जनरेशन वेब आई। लेकिन थर्ड जनरेशन वेब जब आई तब हमने शेयरिंग, कोलैबोरेशन और उसके साथ साथ वॉइस सर्चिंग और ये सारी चीजें शुरू कर दी। तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी ग्रो होती है वैसे वैसे उसके जनरेशन ग्रो करते हैं। जनरेशन हर एक को होते हैं। मैं ओडीएल से आता हूं, हम ओडीएल में अभी सिक्स जनरेशन में है, तो हम ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग की भी सिक्स जनरेशन की बात करते हैं। अब हम फर्स्ट जनरेशन नहीं है, जो कॉरेस्पॉन्डेंस मॉडल था कि घर पे डाकिया किताब दे जाएगा और हम पेपर देने चले जाएंगे। सो दैट वॉज द फर्स्ट जनरेशन ओडीएल, राइट? सो एवरी टीचिंग लर्निंग मोड, एवरी सिस्टम ग्रोज विद द टाइम। सो सिमिलरली द वेब्स आर ऑल्सो ग्रोइंग विद द टाइम। When we are talking web 4.0, we are talking more personalized learning, we are talking more interventions of the artificial intelligence in it, which are the future. Future mein individualized instruction, wearables aur artificial intelligence ka teaching learning mein use ek natural hoga na, jaise aajkal aapko aadat ho gayi hai online mein Google Meet ki, shayad 5 saal baad aap Google Meet ko nahi puchenge kyunki aapko 100 logon ko ek sath address nahi karna padega. आपको पर्सनलाइज्ड सॉल्यूशंस के लिए तैयारी करनी पड़ेगी। सो वी नीड टू लर्न ऑल दोस थिंग्स। या सो एनी अदर क्वेश्चन? एक क्वेश्चन है वीरेंद्र पाल सर का, ग्रामीण परिक्षेत्र में सफलता की संभावनाएं कैसे हैं? मैंने देखिए जब मैंने चैलेंजेस की बात की तब मैंने पहले ही कहा कि जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो एक्सेस का चैलेंज है। और ये हम ही नहीं, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 भी इसको एक्सेप्ट करती है कि अभी भी इंटरनेट की एक्सेस एक बड़ा चैलेंज है, राइट? एक बड़ा चैलेंज है। तो अगर इंटरनेट की एक्सेस एक बड़ा चैलेंज है तो हमें उसे पार पाना होगा। 15 अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री ने जब लाल किले से ये घोषणा की थी कि हम अगले 300 दिनों के भीतर देश के प्रत्येक गांव में ऑप्टिकल फाइबर पहुंचा देंगे, 1000 दिनों के भीतर, 3.5 साल के अंदर, 1000 दिन का टारगेट तो गवर्नमेंट ने ले लिया है। जब तक ऑप्टिकल फाइबर गांव गांव में नहीं पहुंचेगा तब हम ये नहीं सोचते कि हर लर्नर को हम इंटरनेट पहुंचा देंगे। लेकिन यस, हमने अल्टरनेट वेज ढूंढे। एनसीईआरटी 1 सितंबर 2020 से लगातार 12 चैनल स्वयं प्रभाव पर स्कूल एजुकेशन के लिए चला रहा है। कक्षा 1 का एक चैनल है, कक्षा 2 का एक चैनल है, कक्षा 3 का एक चैनल, हर कक्षा का एक चैनल है। और उन चैनल को देखने के लिए इंटरनेट की जरूरत नहीं है। आपके घर में टीवी है, आपके गांव गांव में डिश एंटीना है, डिश एंटीना पर, और वो फ्री टू एयर चैनल है। तो कहा कि इंटरनेट नहीं पहुंचेगा तो हम टेलीविजन से पहुंचेंगे। टेलीविजन और रेडियो इंटरनेट से ज्यादा सशक्त माध्यम है आज भी लोगों तक पहुंचने का। तो जिन ग्रामीण क्षेत्रों में हम टेलीविजन इंटरनेट से नहीं पहुंच सकते वहां टेलीविजन और रेडियो बड़े लर्निंग टूल हैं। हमने अपने यूनिवर्सिटी में बड़े एक्सपेरिमेंट किए हैं। झारखंड में हमने आज से 10 साल पहले 50,000 टीचर ट्रेन किए थे केवल रेडियो से, ऑल इंडिया रेडियो के साथ। हमने वहाँ कोई टेलीविजन यूज नहीं किया, कोई इंटरनेट यूज नहीं किया। और जब एनआईएस का प्रोजेक्ट हमने किया तो हमने 14 लाख टीचर इंटरनेट से ट्रेन किए। तो टेक्नोलॉजी धीरे धीरे पहुंचती है लेकिन हमें हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए, वेज ढूंढने चाहिए। इंटरनेट नहीं है तो ऑफलाइन मोड है, ऑफलाइन मोड नहीं है तो सीडीज है, सीडीज नहीं है तो टेलीविजन है, टेलीविजन नहीं है तो रेडियो है। टेक्नोलॉजी इज देयर, वी नीड टू फाइंड द वे हाउ वी कैन फैसिलिटेट आवर लर्नर्स। थैंक यू सर। यस, अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मुदासिर अमीम सर,
He has asked about the challenges in the blended learning. The first challenge is the mindset of the teacher, which I always say, the mindset of the teacher. Are you ready to blend? अभी यूजीसी ने एक सर्कुलर जारी किया ना, 40% ब्लेंडिंग करेंगे. कितने टीचर्स एसोसिएशन उसके अगेंस्ट रेफरेंडम दे रहे हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी से लेकर डूटा से लेकर सभी. नो, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते. 40% ऑनलाइन कैसे कर लेंगे? हमें तो पता था 40% होना है. जिस दिन 2020 के ओडीएल ऑनलाइन नॉर्म आए थे, मैं उससे पहले के अपने प्रेजेंटेशन में कहता रहा हूं कि यूजीसी इज गोइंग टू मेक 40% ऑनलाइन, क्योंकि 20% तो हमने 2016 में कर लिया था, तो अब तो आगे बढ़ेंगे ना, पीछे तो नहीं जाएंगे. लेकिन वही है कि क्या हम तैयार हैं. और वो माइंडसेट इसलिए नहीं है कि हम नहीं करना चाहते, माइंडसेट इसलिए है कि एक तो हमारा एक्सपोजर नहीं है, ट्रेनिंग नहीं है, इक्विप्ड नहीं है, और हम में से कुछ लोगों को स्किल अपने अंदर डेवलप करने की जरूरत है. जब तक वो नहीं होगा, तब तक ये सारी चीजें हम लोग ऐसे ही सेमिनार्स में डिस्कस करते रहेंगे, और जिनको प्रैक्टिस करनी है वो कर भी रहे हैं. मैं ये नहीं कह रहा कि देश में कहीं ब्लेंडिंग नहीं हो रही, बहुत लोग कर रहे हैं, बहुत अच्छे तरह से कर रहे हैं. मेनी यूनिवर्सिटीज आर डूइंग, मेनी टीचर्स एट इंडिविजुअल लेवल आर डूइंग, बट वी हैव टू कम फॉरवर्ड एंड वी नीड टू प्रैक्टिस न्यू थिंग्स. या नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम जितेंद्र नायक सर. उनका क्वेश्चन है कि इज देयर एनी चांस ऑफ टेक्नोलॉजी दैट द इट विल रिप्लेस द होल टीचिंग लर्निंग प्रोसेस. इस सवाल का जवाब मैंने अपनी दूसरी स्लाइड में ही दिया था. आई थिंक जितेंद्र तुमने थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया, मेरी सेकंड स्लाइड यही थी कि अक्सर यही लोग सवाल पूछते हैं कि क्या टेक्नोलॉजी टीचर को रिप्लेस कर देगी. टेक्नोलॉजी टीचर को रिप्लेस नहीं करेगी, टेक्नोलॉजी एक टूल है जो हम टीचिंग लर्निंग के लिए यूज करेंगे, करते रहे हैं, और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करने वाले टीचर्स की डिमांड बढ़ेगी. उन्हीं टीचर्स को प्रेफरेंस मिलेगी जो टेक्नोलॉजी को यूज करेंगे, जो टेक्नोलॉजी को यूज करना जानेंगे, जो टेक्नोलॉजी को क्लासरूम में यूज करना प्रेफर करेंगे. तो टेक्नोलॉजी इज नॉट गोइंग टू रिप्लेस द टीचर और टीचिंग लर्निंग, बट यस, टेक्नोलॉजी इनेबल्ड टीचर मे रिप्लेस अ टीचर हु इज नॉट टेक्नोलॉजी फ्रेंडली. नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर डॉक्टर कविता मैम, डिफरेंस बिटवीन एआर एंड वीआर. Technical difference. You just try to feel that the difference, when we try to differentiate between AR and VR, there are two or three things which are required for that. The first is the device which we are using. Like in artificial, in AR, we are basic augmented reality, we are using the real world settings. प्रेजेंट रियल वर्ल्ड में होते हैं बट डिवाइसेस हम यूज करते हैं, लेकिन वीआर में कंप्लीट वर्चुअल एनवायरनमेंट होता है. आपको नहीं पता होता आपके चारों तरफ क्या है, वो वियरेबल डिवाइस जो आपको दिखाता है आपको केवल वही दिखाई देता है. तो एआर यूजर जो है वो रियल वर्ल्ड में अपनी प्रेजेंस को कंट्रोल कर सकता है, वो खड़ा है, बैठा है, ही कैन कंट्रोल एवरीथिंग. एआर यूजर जो ऑगुमेंटेड रियल, क्योंकि हम रियलिटी को अभी ऑगुमेंट कर रहे हैं. वर्चुअल रियलिटी पूरा सिस्टम कंट्रोल्ड होता है यूजर. तो वर्चुअल रियलिटी में अगर एक सिस्टम में है, तो अगर वो युद्ध में के मैदान में है तो वो वही करेगा, वो युद्ध के मैदान में कर रहा है, उसकी बॉडी वैसे ही एक्ट करेगी, वो वही एक्शंस करेगा. तो वो वर्चुअल रियलिटी जो है वो उसको कंट्रोल करती है. अब जनरली वर्चुअल रियलिटी में हम लोग हेड गियर प्रेफर करते हैं, हेडसेट डिवाइस होता है, वो कंपलसरी होता है, उसको वियर करना पड़ता है, आंखों के आगे की स्क्रीन होती है. जबकि एआर के लिए आपको हेडसेट की जरूरत नहीं है, आप उसको स्मार्टफोन से भी एक्सेस कर सकते हैं. ऑगमेंटेड रियलिटी के लिए आपको हर समय हेडसेट की जरूरत नहीं है, देयर आर मेनी थिंग्स व्हिच यू कैन एक्सेस फ्रॉम योर स्मार्टफोन आल्सो. सो हम ये कह सकते हैं कि ऑगमेंटेड रियलिटी जो है वो आपके वर्चुअल और रियल वर्ल्ड दोनों के एक्सपीरियंसेस को एनहांस करती है, जबकि जो वर्चुअल रियलिटी है वो आपका जो फिक्शनल है, आपका जो एक इमेजिनरी वर्ल्ड है, फिक्शनल रियलिटी है, आपको केवल वहीं लेकर जाती है. सो ये कुछ मोटे मोटे डिफरेंसेस हैं जो मैं आपके साथ अभी शेयर कर सकता हूं. बाकी तो इस पर हम लोग कभी पूरी चर्चा भी कर सकते हैं, दैट इज नॉट एन इशू. धन्यवाद सर. या और सब मेरे को लगता है कि सभी प्रश्नों का हल आपने बखूबी दे दिया. और कार्यक्रम की अगली कड़ी को पढ़ाते हुए मैं हमारे चीफ कोऑर्डिनेटर सर को अपने उद्बोधन के लिए आमंत्रित करूंगी. सचिन कुमार शर्मा सर वर्मा सर, ही हैज असिस्टेंट प्रोफेसर इन द डिपार्टमेंट ऑफ
teacher education at Dharma Samaj College, Aligarh, UP, and he has mentored as a chief coordinator of lecture on demand service under the teacher educator community SS. I welcome you, Sachin sir, for your deliberation, interaction with our participant, attendees, and our resource person. Over to you, sir. Okay, thank you, Jagrati ma'am. बहुत अच्छा संचालन किया गया आपके साथ, और पहली बार मुझे अवसर मिला गौरव सर को सुनने का इतना लंबा। और सर मैं सोमू सर को पहले धन्यवाद देना चाहूंगा कि उन्होंने, क्योंकि आपका जाना माना नाम है, आप इग्नू में ऐसा कुछ नहीं है सर, क्योंकि मैं भी रुहेलखंड से ही सर जुड़ा हुआ हूँ कहीं ना कहीं, तो निशा मैम से काफी बात होती रहती थी, कई बार उन्होंने आपका नाम लिया, अमिताभ सर हैं, लू सर हैं, तो सर मतलब हमारा वैसे व्यक्तिगत परिचय नहीं है, लेकिन कई बार आपके बारे में मुझे जानने का अवसर मिला। और पहली बार सर मैंने आपका लेक्चर इतना मतलब जब मैं बैठा मॉर्निंग में, क्योंकि सर आईसीटी कहीं ना कहीं मेरा भी इसमें लगाव है, इंटरेस्ट है, तो आपका टॉपिक में देख के पहले ही समझ गया कि बहुत अच्छा लेक्चर होगा। और वास्तव में सर जैसे कि आपने पीपीटी बनाई थी जो हम बच्चों को सिखाते भी हैं कि रनिंग मैटर कम रखा जाए, टू द पॉइंट हो, और चीजों को आपने बड़ा बेसिक से लिया सर, मतलब जो पहली बार भी सुन रहा होगा चीजों को वो एकदम समझ गया होगा, क्योंकि थोड़ा ये जो टॉपिक है टफ है, कई बार सर टीचर्स ही नहीं समझ पाते हैं कि फ्लिप लर्निंग क्या है, ब्लेंडेड लर्निंग क्या है, वेब 2.1, 2.0, 3, 4, मतलब ये टेक्नोलॉजी ऐसी चीज है सर, शिक्षक डरते हैं सर इससे। पढ़ाने की तो बात छोड़िए, मेरे पास भी फोन आते हैं कई बार, क्योंकि सर मेरा बैकग्राउंड है, मैं डोइक ओ लेवल, ए लेवल, फिर बीएड कंप्यूटिंग मेरा यूनिवर्सिटी से है, तो मैं तो शुरू से जुड़ा हुआ हूँ सर, और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ टेक्नोलॉजी रिलेटेड करता भी रहता हूँ जब जब सीखने का मौका मिलता है। जैसे आज बहुत कुछ सर सीखने को मिला आपके इस लेक्चर से सर, आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया सर आपका लेक्चर सर, मैं थोड़ा आपके बारे में कहना चाहूंगा, काफी एनर्जेटिक लेक्चर था सर, आप बहुत ही मतलब एनर्जी के साथ पढ़ाते हैं सर। सबसे खास बात मुझे ये लगी, इवन आई कैन फील योर एक्सप्रेशंस, मैं यहाँ बैठे हुए आपके एक्सप्रेशंस को भी फील कर सकता था जब आप समझा रहे थे, क्योंकि कहीं ना कहीं डिजिटल या इस वाले जो मोड है ऑनलाइन लर्निंग में, हम इन चीजों को भूल जाते हैं, हम केवल एक मोनोटोनस वे में पढ़ाने लगते हैं, लेकिन चीजों को मैं समझ रहा था आपके एक्सप्रेशन से भी कि आपका भाव क्या कहना चाह रहा है सर। पीपीटी तो आपका नो डाउट A1 एकदम एक्सेलेंट थी सर, और जैसे कि आपने चीजों को कनेक्ट किया, और जो की इश्यू जैसे आपने कहा, ये एक सवाल हर बार रहता है जो बच्चे ने दोबारा पूछा कि क्या टेक्नोलॉजी टीचर्स को रिप्लेस कर सकती है, आपने सारे सारे मुख्य इश्यूज को सर बहुत अच्छी तरह कवर किया, और मुझे लगता है सर आज का लेक्चर अभी तक के लेक्चरों में वन ऑफ द बेस्ट लेक्चर्स में कहूंगा सर। और आप देख सकते हैं सर गूगल मीट पे लगातार अब भी सर 70 अबव लोग जुड़े हुए हैं, और ये 90 के अप्रोक्स संख्या रही थी सर, थोड़ा बहुत कभी कभी आना जाना हो जाता है, कहीं ना कहीं नेटवर्क इश्यूज भी रहते हैं, तो सर यहाँ पे हम लोग इतनी मॉनिटरिंग नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी आपके लेक्चर्स में बच्चा कनेक्ट जी सर, मतलब लास्ट तक कनेक्ट रहा, इवन कई प्रोफेसर भी सर इसको सुनने के लिए आपके साथ, आपने देखा कि इस प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हैं, तो सर बहुत ही सर क्या कहेंगे कि आपका ये जो कार्य है बच्चों के साथ साथ टीचर्स को भी एक नई राह दिखा रहा है, हमें टेक इनेबल्ड बना रहा है, और इग्नू का सर जैसा कि नाम है और आप लोग उसे उस नाम को और आगे बढ़ा रहे हैं, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है सर, क्योंकि सर कहीं ना कहीं ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग का जो प्रोसेस है वो हर किसी की बस की बात नहीं है, कुछ ही जो प्रोफेसर्स हैं सर इसमें बढ़ चढ़ के काम कर रहे हैं और आगे आ रहे हैं सर। सर अभी मुझे एक अवसर मिला सर, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी में सर इंटीग्रेटेड बीएड में सर एक्सटर्नल एग्जामिनर के लिए बुलाया गया, तो सर वो आईसीटी का उन्होंने मुझे सिलेबस भेजा, मैं समझ गया कि हर कोई टीचर्स वो ले भी नहीं सकता था सर, जैम बोर्ड है, गूगल क्लास है, आपका गूगल मीट है, और बहुत सारी चीजें सर गूगल क्लास में भी रूब्रिक्स है, छोटी छोटी चीजें उन्होंने कहा कि ये चीजें आपको पूछनी है और करवा के देखनी है सर, तो सर कहने का सेंस ये है वही टीचर जैसे कि आपने कहा वही टीचर आगे बढ़ पाएगा जिसको टेक्नोलॉजी का ज्ञान होगा, अदरवाइज डेफिनेटली ही विल बी रिप्लेस्ड। तो ये सर कहीं प्राइवेट सेक्टर की बात नहीं है, ये गवर्नमेंट सेक्टर या हर सेक्टर जो हमारा एजुकेशन फील्ड है ये सब पे अप्लाई होता है। तो सर आज के लिए मैं पहले आपको धन्यवाद देता हूँ सर, बहुत ही अच्छा लेक्चर रहा, और सर मैं अपने बच्चों को भी सर आशा करता हूँ कि उन्होंने बहुत कुछ सीखा होगा, और सर मैं उनसे ये कहना चाहूंगा कि जो उनके साथ के जो और जो बच्चे हैं वो उन्हें बताएं और मोटिवेट करें कि यहाँ पे फ्री लेक्चर्स कराए जा रहे हैं, अगर कोई आपकी क्वेरी है, कोई टॉपिक ऐसा है जो आपको डिफिकल्ट लगता है तो आप हम तक शेयर कर सकते हैं, हमारे पास अच्छे से अच्छे रिसोर्स पर्सन अवेलेबल हैं,
जैसे कि आज आपने सुना, या आपको कोई ऐसा लगता है कोई प्रोफेसर ऐसा है जो इस पर अच्छा लेक्चर दे सकता है, तो आप हमें बता सकते हैं, हम उनसे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हम आपके साथ फीडबैक भी हमेशा शेयर करते हैं, आप उसे अवश्य भरा करें, उससे हमें पता चलता है कि हम क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो जो सारा प्लेटफॉर्म है वो सारा बच्चों आप ही के लिए है, अगर आप लोग कोऑपरेट करेंगे तो डेफिनेटली ये प्लेटफॉर्म बहुत आगे तक जाएगा, और आप लोगों के लिए जो फ्री ऑफ कॉस्ट जो सेवा की जा रही है ये हम महसूस करेंगे कि अच्छा और सफल काम कर रहा है। थैंक यू अगेन सर, और पूरी टीम जागृति मैम को और जितने लोग इसमें काम कर रहे हैं सफल प्रोग्राम के लिए, वंस अगेन थैंक यू वेरी मच एंड थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। और आपने मुझे इस लेक्चर के साथ विशेषता जोड़ा कि मैं गौरव सर को सुन पाया, इसके लिए भी विशेष धन्यवाद। नाउ ओवर टू यू मैम। थैंक यू सर। बिल्कुल सर, 100 से ज्यादा संख्या बनी रही इसमें लगातार, और लोग जी सर समूह सर आई विल टेक वन और टू मिनट सर। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। गौरव सर मेरे बड़े भाई के रूप में हैं, आप सभी जो पार्टिसिपेंट जुड़े हुए हैं और उनके लिए ये इंफॉर्मेशन है, एक सूचना है, और इस ऑनलाइन फोरम के इतना बड़ा होने में, इतना इफेक्टिव होने में उनकी मेंटरशिप, उनका कंट्रीब्यूशन, उनका कॉपरेशन डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमेशा मिला है, अभी भी मिल रहा है, आपने देखा कि उन्होंने टाइम निकाला। तो इस फोरम के बनने और आगे बढ़ने और डेवलप होने में गौरव सर की बहुत सक्रिय, और इसे कह सकते हैं ना कि जरूरी समय पर, पिछले साल लेक्चर सीरीज हुई, जो लेक्चर सीरीज का आइडिया था फेसबुक पर वो गौरव सर का ही था, जिसको हम लोगों ने आगे बढ़ाया और पूरे देश से हमें समर्थन मिला, सहयोग मिला। तो हमेशा नया सोचने वाले युवाओं को मोटिवेट करना और साथ में टीचिंग करना, कोर जो कॉन्सेप्ट है उस पे ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेस बनाना, और आप सभी को नहीं मालूम होगा कोविड के कारण शारीरिक स्वास्थ्य को लेकर भी काफी चुनौतियां रहीं गौरव सर की, लेकिन उन सब से जीत करके एक योद्धा की तरह उन्होंने हमेशा कंट्रीब्यूट किया है। आप उनके फेसबुक पेज पे जुड़ेंगे, आप गौरव सिंह SOE इग्नू के नाम से खोजेंगे तो आपको फेसबुक पेज मिल जाएगा, और देखेंगे उसकी टाइमलाइन पर बहुत सारा कंटेंट, ओपन एजुकेशनल रिसोर्स जो डायरेक्टली आपके सिलेबस का है वो मिलेगा। आज शाम को भी एक लेक्चर वहां पर है, प्रोफेसर यशपाल सिंह सर बरेली से आज आ रहे हैं उसमें। तो ऐसे टीचर के रूप में मैं उन्हें पाता हूँ जो अपनी ड्यूटीज संस्था की वो तो कर ही रहे हैं इफेक्टिवली, साथ ही साथ इस 24 घंटे में बाकी अपने समय का उपयोग उन सारे जरूरतमंद विद्यार्थियों के लिए कर रहे हैं जिन्हें कहीं ना कहीं महसूस होता है कि ओपन एजुकेशनल रिसोर्स अभी नहीं है इस विषय पर, इस टॉपिक पर, या जैसे अभी इस टॉपिक पर लेक्चर देने के लिए उन्होंने कहा कि हम इस पे बोलेंगे, आप हम इस पे डिस्कस करेंगे। मैं उनको भी और पार्टिसिपेंट्स को भी बताना चाहूंगा कि हो सकता है ये ना देख पाए सारे मैसेज, ये जो वर्चुअल क्लासरूम अभी 11 बजे से लेकर शुरू हुआ और अभी चल रहा है, ये एक यूनिक क्लासरूम है जिसमें मैं देख रहा था इंट्रोडक्शन में BHU के बच्चे, इसमें BEd, MEd, रिसर्च स्कॉलर सारे जुड़ रहे हैं, आगरा यूनिवर्सिटी, इलाहाबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्धमान, कोल्हान यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ बिहार, इग्नू, जम्मू यूनिवर्सिटी, बरेली यूनिवर्सिटी से भी, पौंडचेरी यूनिवर्सिटी से, गुरु घासीदास बिलासपुर, विश्व भारती शांति निकेतन, RI भुवनेश्वर कॉलेज है औरंगाबाद का, वहां से, फरीदाबाद के कॉलेज से, रेवेन्सा यूनिवर्सिटी उड़ीसा से, असम का भी एक कॉलेज है DPGTT कॉलेज, और भी बहुत से जो मैं बाद में देख नहीं पाया चैट बॉक्स में। तो इस तरीके से जिस क्लास में एक नेशनल रिप्रेजेंटेशन होता है, बच्चे हमारे टीचर एजुकेशन कोर्सेज के होते हैं जिन्हें वाकई सीखना है, सुनना है, और अगर वो संख्या 100 भी हो जाती है तो हमें बहुत संतोष मिलता है कि उन्हें जुड़े हुए हैं, सीख रहे हैं, सवाल पूछ रहे हैं। सबसे इंटरेस्टिंग सेशन, इफेक्टिव सेशन होता है क्वेश्चन आंसर सेशन जो कि हुआ आज भी। तो इसमें स्टूडेंट्स आर लर्निंग, ऑर्गेनाइजिंग कमिटी मेंबर्स आर ऑल्सो लर्निंग, दे आर लर्निंग मैनेजिंग ऑनलाइन लर्निंग सेशंस। आपने देखा पोस्टर्स आर क्रिएटेड बाई BEd स्टूडेंट्स और MEd स्टूडेंट्स, सेशन आर बीइंग ऑर्गेनाइज्ड बाई रिसर्च स्कॉलर्स ऑफ एजुकेशन, वोट ऑफ थैंक्स, इंट्रोडक्शन, इवन रिकॉर्डिंग इज ऑल्सो बीइंग डन बाई वन ऑफ अवर टीम मेंबर।
तो ये लोग भी सीख रहे हैं, ये भी अवसर इन लोगों के लिए है कि हाउ ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग प्रोसेस ऑन गूगल मीट और फेसबुक और जहां भी है, तो कहीं ना कहीं नीड बेस्ड है और ये चलता रहे सीखने का क्रम। आपका आपका मार्गदर्शन, आपका सहयोग और सर हमें इसी रूप में मिलता रहे, हम बहुत खुश हैं, बहुत सौभाग्यशाली हैं कि आपका हमें सानिध्य मिलता है, सहयोग मिलता है। और सारे पार्टिसिपेंट्स, आप जो भी सोशल मीडिया पर हैं, यूज करते हैं, यूट्यूब पर हैं, वो जरूर सर्च करें, गौरव सर के प्रयासों को आप पाएंगे और उसको आगे भी बढ़ाएं। अगर आपको किसी एक मटेरियल से, ओपन एजुकेशनल रिसोर्स से, ई कंटेंट से लाभ मिला है तो उसको जरूर साझा करें अपने बैचमेट्स के साथ, क्लासमेट्स के साथ या जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ। यही कुछ शब्द हैं जो मुझे आज कहना इस मंच पर जरूरी लगा, जो मैंने साझा किया। ओवर टू जागृति। बिल्कुल सही सर आपने कहा और हर एक शब्द में सत्यता बिल्कुल झलक रही थी। और कार्यक्रम अपने अंतिम छोर पर है, इससे पहले मैं हमारे विनीत कुमार सर को आमंत्रित करती हूँ कि वे फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स करें हमारे साथ। जागृति जागृति 30 सेकंड ले सकता हूँ उससे पहले, 30 सेकंड्स ओनली, नॉट मोर देन दैट। श्योर सर, इट्स माय प्लेजर सर। या थैंक यू। जस्ट टू इन्फॉर्मेशन आई वॉन्ट टू शेयर, चूंकि सोमू ने उसका जिक्र किया तो मुझे लगा यहाँ पर बहुत सारे बी एड स्टूडेंट हैं तो मैं वो इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। बी एड स्टूडेंट के लिए खासतौर पर मैं लेक्चर सीरीज ऑर्गेनाइज करता हूँ फेसबुक लाइव पर 5 to 6 एवरी वेडनेसडे एंड सैटरडे, जिसमें मैं देश के किसी भी विश्वविद्यालय के शिक्षकों को बुला करके उनके साथ एक घंटे का लेक्चर, करिकुलम बेस्ड है, वो जनरल टॉपिक नहीं होता है, करिकुलम बेस्ड होता है, वो मैंने एक शुरू किया है। तो वो अगर आप लोग बीएड के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए ज्यादा उपयोगी है, बाकी लोगों के लिए तो इन्फॉर्मेटिव ही हो सकता है, आप देख सकते हैं। दूसरा, यूट्यूब पर मैंने करीब 100 के आसपास वीडियो बनाकर डाले हैं तो अगर उसमें से कुछ आपके यूज के हो सकते हैं। एक काम हमने और इसी ग्रुप के साथ किया था एक्चुअली, उसमें हमारा जो टीचर एजुकेटर ग्रुप था उसके ही सारे साथी हम जुड़े थे पिछले पैंडमिक में। हमारे ग्रुप के 20 टीचर्स देश भर से, 20 प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर ने मिलकर बीएड में एक कोर्स है लैंग्वेज अक्रॉस करिकुलम, पाठ्यचर्या पर्यंत भाषा। टफ कोर्स है, कई बार लोगों को उसका कंटेंट नहीं मिलता है, कई बार उसका पता नहीं लगता उसमें क्या होगा। तो हमारे समूह के करीब 15 से 20 टीचर्स ने मिलकर डिफरेंट यूनिवर्सिटीज के, जिसमें मिजोरम के लोग भी थे और ईटानगर के लोग भी थे और काशी विद्यापीठ के लोग भी थे, कुछ मेरे भी वीडियो थे, वर्धा के भी लोग थे हम और कोटा से भी थे, हम सब लोगों ने 40 वीडियो बनाए हैं हिंदी में उस कोर्स के एक एक टॉपिक पर। उसका पीडीएफ मैंने पिछली बार भी शेयर किया था, मैं इस बार फिर आपका जो व्हाट्सएप ग्रुप जिसका मेंबर मैं हूं मैं शेयर कर दूंगा तो आप लोगों तक पहुंच जाएगा। तो मुझे लगता है कि बीएड के विद्यार्थियों के लिए वो एक अच्छा रिसोर्स है और सारा ओपन एजुकेशन रिसोर्स है, सारा सीसी लाइसेंस के साथ है, तो आप उसको डाउनलोड करें, अपनी क्लास में यूज करें, कल को ये बता के चलाएं क्लास में कि ये मेरा वीडियो है तो भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसमें इतनी ओपननेस लाइसेंस में दी गई है। क्योंकि मैं जो है उस आइडियोलॉजी का हूं नहीं जो ये मानता है कि जो कुछ मुझे पता है सिर्फ मेरा है, जो मुझे पता है अगर दूसरे को नहीं पता तो फिर मेरा क्या, मैं तो जिस दिन चला जाऊंगा सब मेरे साथ चला जाएगा, कौन लेके जाएगा। सो इट इज लाइक दैट, तो आप लोग उनको यूज कर सकते हैं। तो हम लोग OERs बनाते रहते हैं और हमारी कम्युनिटी के बहुत सारे साथियों ने, और ये कोई इंस्टीट्यूशनल एफर्ट नहीं था, इसके लिए किसी को सर्टिफिकेट नहीं मिला, किसी को पेमेंट नहीं मिला, किसी को पैसा नहीं दिया गया, किसी को कुछ नहीं, सब लोग एक साथ मिलकर आए कि हाँ विद्यार्थियों की समस्या है तो हम लोग करेंगे। तो हम लोग बहुत एक्सपेरिमेंट ऐसे करते रहे हैं, आगे भी करेंगे। तो आप लोग उसका स्वयंप्रभा चैनल भी आप 20 देखना शुरू करिए, अभी हम लोग 2 घंटे उसमें बीएड के लेक्चर रोज चलाते हैं, तो 4 बीएड के करिकुलम से रिलेटेड लेक्चर डेली उस चैनल पर आते हैं, तो आप लोग वो भी देख सकते हैं, बीएड के स्टूडेंट के लिए खासतौर पर वो काफी उपयोगी है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर, बहुत अच्छी जानकारी आपने दी सर। जी सर, कुछ पार्टिसिपेंट के क्वेश्चन यस सर, मैं वही डिस्क्लोज करना चाहूंगी सबके सामने। चैनल का लिंक मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां पर हैं और वहां पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, आप परेशान ना हो। गौरव सर का जो भी यूट्यूब चैनल है उसकी लिंक, फेसबुक पेज की लिंक मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में अभी इस कार्यक्रम के समाप्त होने का साझा कर दूंगा, और कार्यक्रमों की सूचना अपने ग्रुप पे आती भी है, जो भी कार्यक्रम होते हैं उनका ब्रोशर हमारे ऑफिस पे रेगुलर आता है, फॉलो करते रहे हमारे ग्रुप पे रह करके। शिवानंद कुमार जी, बिल्कुल बिल्कुल, आप हैदराबाद से जुड़े हुए हैं मैं देख रहा हूँ, मैं हैदराबाद ये वर्ड यूज नहीं कर पाया अपने
बिल्कुल हाँ, साउथ से भी काफी रिप्रेजेंटेशन है हमारी क्लास में। थैंक यू, जुड़े रहें फ्यूचर में। थैंक यू सर। नाउ इट्स अ टाइम फॉर द वोट ऑफ थैंक्स। फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स के लिए मैं हमारे विनीत सर को आमंत्रित करती हूँ, जो हमारे सेशन नंबर 16 को कोऑर्डिनेट असिस्ट कर रहे हैं। विनीत सर। यस थैंक यू मैम। सो आई एम फीलिंग लाइक लैक ऑफ वर्ड्स टू गिव यू वोट ऑफ थैंक्स। आई हैव ऑलरेडी सचिन सर, जागृति मैम और सोमू सर हैज ऑलरेडी टोल्ड अबाउट दिस। After that, I will also add to some two or three more lines to thank you. You have very well articulated your PPT, your presentation. You have given very good examples to make us understand this. And one more point that I personally like, that you have told that we need to understand the camera grammar to engage our learners, and that I have felt in this session, like I was seeing you through the laptop screen, but it was like I am in a classroom program. I am learning the like a classroom student. So thank you so much, sir. I am sure all of our listeners must have achieved the learning outcomes of this lecture. I am very pretty much sure it shows in our chat box. So on the behalf of our team, teacher educators community, I would like to thank you again, sir. For next, I would like to thank our founder, Tomu sir, for organizing all this unit, all these sections. And our chief coordinator, Sachin Verma sir, thank you for connecting with us and your kind words. And I have seen Professor K. Shivan was also with us. I would like to thank him also. Now I would like to thank our technical expert, those who have organized this meeting links, recordings, all this. Without them, it is not be possible to create this virtual classroom program. So thank you, our team members, all the team members of our LOD lecture on demand units. And last but not the least, for them, we are organizing all this session, that is our audience. So keep connecting with us. Thank you, sir. Thank you, all of you. Over to you, Jagriti. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you. अंतिम रूप से एक इंफॉर्मेशन साझा करना चाहूँगी, जो कि हमारे फेसबुक से जुड़े हुए लोगों हैं उनको पता ही होगा कि हमारा एक टीचर कम्युनिटी फोरम महामना सीरीज ऑर्गेनाइज करती है, जिसका लेक्चर नंबर 8 आज शाम 5 बजे से 6 बजे तक है। जो भी लोग इससे इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ फॉलो करें, देखें। आज हमारे साथ जुड़ेंगे प्रोफेसर उमेश चंद वशिष्ठ सर, जिनका टॉपिक होगा सम रेफरेंसेस फॉर टीचर एजुकेटर्स। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज है, आई मस्ट से कि आप सभी लोग इससे जुड़ें। और हमारा ये सेशन फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है, और लेक्चर नंबर 9 जो कि कल होगा ऑर्गेनाइज ऑन संडे, और इसका टाइमिंग है आपका सुबह 11 बजे से 12 बजे तक। और हमारे साथ कल के जो रिसोर्स पर्सन हैं, पद्मश्री सम्मानित जगमोहन सिंह राजपूत सर, जिसे हम सब लोग जे एस राजपूत सर से नाम से बहुत ही अच्छे से पढ़े हैं, उनकी किताबें पढ़ी हैं, तो हमारे साथ ये सौभाग्य का मौका हो कि हम उनसे जुड़ें कल के फेसबुक लाइव में, और आज के वशिष्ठ सर के सेशन में शाम के कार्यक्रम की सूचना के साथ ही मैं अपने शब्दों को विराम देना चाहूँगी। थैंक यू टू वन एंड ऑल, एंड स्टे कनेक्टेड, स्टे सेफ। थैंक यू। व्हाट्सएप पे इस पे चैट बॉक्स में मैंने इसका फीडबैक लिंक शेयर कर दिया है। आप सभी का फीडबैक हमारे लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होता है कि हम इसमें क्या क्या चीज़ें और इम्प्रूव किया जाए। तो आप सभी लोगों से अनुरोध है कि कृपया अपना फीडबैक जरूर भरें। थैंक यू सर फॉर कनेक्टिंग अस।